السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون. سورہ بقرہ کی تفسیر کا سلسلہ ہمارا چل رہا تھا اور سورہ بقرہ میں خاص طور پہ ابتداءً منافقین کی اللہ تعالیٰ نے صفات بیان کی ہیں، ان کے کردار کو واضح کیا ہے، ان کی صفات کو مایا کیا ہے تاکہ خود ان منافقین کو بھی ایک طرح کی ڈانٹ پلائی جائے اور ان کو یہ احساس دلایا جائے کہ وہ اپنے زام میں گرچہ یہ سمجھ رہے ہوں کہ ہم اللہ کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں اور اہل ایمان کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں، لیکن ان کی آنکھیں کھل جائیں اور ان کو یہ پتہ چل جائے کہ وہ اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتے، وہ پہچانے جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو پہچان رہا ہے. نہ صرف یہ کہ پہچان رہا ہے اللہ تعالیٰ، بلکہ اللہ رب العالمین اہل ایمان کے لیے بھی ان کے صفات بیان کر رہے ہیں، ان کے کردار کو نمایاں کر رہے ہیں. تو اہل ایمان میں بھی بڑی تعداد میں ایسے لوگ ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی بیشتر منافقین کو پہچان جاتے ہیں، ان کی کردار کی وجہ سے، ان کے صفات کی وجہ سے. وہ گرچہ اپنے زام میں یہ سمجھ رہے ہوں کہ ہم اہل ایمان کو دھوکہ دے رہے ہیں، لیکن اپنے کردار سے وہ نمایاں ہیں، ان کو پہچان جا رہے ہیں. بیشتر منافقین جو ہیں وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو پہچانتے تھے ان کے کردار کی وجہ سے یا اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والی وحی کے نتیجے میں. تو یہ منافقین کے کردار کو جو اتنا تفصیل سے واضح کیا جا رہا ہے، ایک طرف تو یہ آیتیں خود ان کو ذلیل کر رہی ہیں، ان کو رسوا کر رہی ہیں اور ان کو یہ سمجھا رہی ہیں کہ دیکھو تم اپنے زام میں یہ سمجھتے رہو کہ ہم کو کوئی نہیں پہچان رہا اور ہم نے اللہ کو بھی دھوکے میں ڈالا ہوا ہے اور اہل ایمان کو بھی دھوکے میں ڈالا ہوا ہے، لیکن نہ تو اللہ تعالیٰ تمہارے اس جھوٹے کردار سے دھوکے میں ہے، نہ اہل ایمان دھوکے میں آنے والے ہیں. اللہ تو عالم الغیب ہے اور پھر اللہ تعالیٰ اہل ایمان کی حفاظت کرنے والا ہے. تو ایک طرف ان کو بھی رسوا کیا جا رہا ہے، دوسری طرف اہل ایمان کو متنبہ کیا جا رہا ہے، اہل ایمان کو ہوشیار کیا جا رہا ہے کہ یہ جو کردار کے لوگ ہیں ان سے ایسے ایسے تم کو بچنا ہے، ان کی یہ صفات، یہ کوالٹیز ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس لیے فرمایا وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ تَعْرِفُونَهُمْ بِسِيمَاهُمْ، اس طرح کی آیت ہے کوئی کہ بِسِيمَاهُمْ، تم ان کو ان کی نشانیوں سے پہچان لو گے. اللہ تعالیٰ یہ جو منافقین کی نشانیاں بیان کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم ان کو ان کی نشانیوں سے پہچان لو گے. جو نشانیاں منافقین کی بیان کی جا رہی ہیں، ان نشانیوں کے بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ان نشانیوں کو ذہن میں رکھو اور جب یہ نشانیاں ذہن میں رہیں گی تو تم خود بخود منافقین کو پہچان جاؤ گے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَوْ نَشَاءُ لَأَرَيْنَاكَهُمْ فَلَعَرَفْتَهُمْ بِسِيمَاهُمْ وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ وَاللَّهُ يَعْلَمُ أَعْمَالَكُمْ، کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے اگر ہم چاہتے لَأَرَيْنَاكَهُمْ تو ہم ان منافقین کی پول کھول دیتے، تم کو انہیں دکھا دیتے. فَلَعَرَفْتَهُمْ تو آپ ان کو پہچان لیتے، بِسِيمَاهُمْ ان کے چہروں کے نشان کی وجہ سے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَلَتَعْرِفَنَّهُمْ بِلَحْنِ الْقَوْلِ، کی تم ان کی زبانوں کی چال ڈھال سے، ان کی بات چیت سے تم ان کو پہچان لیتے ہو. وَاللَّهُ يَعْلَمُ أَعْمَالَكُمْ، اور اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال کو جانتا ہے. یہ سورہ محمد کی آیت نمبر 30 ہے کہ اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے کہ ان کی زبان سے ہی تم سمجھ جاؤ گے کہ یہ منافق ہے، یہ جس طرز کی گفتگو کرتے ہیں، جیسی یہ باتیں کرتے ہیں، اس سے ہی تم پہچان جاؤ گے کہ یہ منافق ہے. تو یہ جو صفات بیان کی جا رہی ہیں، یہ اس لیے بیان کی جا رہی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایمان لانے والے جو صحابہ ہیں مومنین، وہ بھی اس کردار کو سامنے رکھیں، سامنے رکھ کر کے منافقین کی پہچان اپنی نظر میں رکھیں، اور پھر یہ کہ ان کے جو حملے اہل ایمان کے خلاف ہیں ان سے اپنے آپ کی حفاظت فرمائیں. اب پہچان، کسی چیز کی پہچان کرانے کا ایک ذریعہ تو یہ ہوتا ہے کہ آپ سادگی کے ساتھ اس کی صفات بیان کر دیں، اور ایک ذریعہ ہوتا ہے کہ مثال کے ذریعے سے اس کو اور بالکل واضح کر دیں. تو کسی بھی چیز کو واضح کرنے کے لیے مثالیں بہت کارگر ہوتی ہیں، کسی بھی چیز کی تشبیہ کے لیے اور یہ بتانے کے لیے کہ جو چیز
ऐसी कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो महसूस करने वाली होती हैं, तो महसूस चीज को, और एक चीज होती है माकूल यानी जो जहन के अंदर होती है, समझने वाली होती है, तो माकूल चीज को महसूस चीज से तशबीह दी जाती है, यानी एक होती एक जहन में ही एक बात है और उस जहन में जो एक किरदार है उसको वजाहत करने के लिए कोई महसूस चीज जो देखी जा सकती है ऐसी चीजों से उसकी मिसाल दे दी जाती है ताकि आदमी पूरे मामले को अच्छे से समझ जाए। तो मिसालें जो हैं वो बहुत कारगर होती हैं किसी चीज को समझने के लिए, इसलिए अरबी में एक मकूला है फबिल मिसाल यत्तज़िहुल मकाल, या बिल मिसाल यत्तज़िहुल मकाल, कि मिसाल के जरिए से मकाल यानी कौल वाजे होता है, किसी चीज को अगर समझाना हो तो मिसालों के जरिए से वाजे हो जाता है। और मिसालें जिनको तशबीहात भी कहा जाता है, हालांकि जरा सा फर्क है भी इंशाल्लाह बात आगे आएगी, तो ये जो तशबीहात होती हैं ये मिसालें होती हैं, ये मिसालें असल में बलीग कलाम का जरूर हिस्सा होती हैं, यानी जो कलाम एलिक्वेंस वाला होता है, जो मुखातब को बात अच्छी तरह से समझानी होती है, तो उसमें आप ये देखते हैं कि जो शोरा हैं, बड़े बड़े शोरा हैं, अदबा हैं, अदीब लोग हैं, मिसालें और तशबीहात उनके कलाम का लाजमी हिस्सा होती हैं, वो जो भी बात करनी होती है वो मिसालों के जरिए से ही करते हैं। तो मिसालें जो हैं वो किसी बात को समझाने का बड़ा अहम जरिया होती हैं, और इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में भी मिसालों का बयान किया है। और यहाँ से समझिए जो मसलहुम कमसलिल लज़ी इस्तौक़द नारा, ये सबसे पहली मिसाल है जो कुरान मजीद के अंदर बयान की गई है, जो कि मुनाफिक की मिसाल है। तो मिसालें जो है वो चीजों को वाजे करने के लिए बहुत फायदेमंद है। तो कुरान में जो अमसाल आए, पहले हम ये जो लफ्ज आया है मिसाल मसल, उसको पहले हम समझ लेते हैं। इसके लिए अल्फा अरबी में जो है ना वो तीन तरह के अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, एक मसल और एक मिथल और एक मसील। मसल, मिथल और मसील, ऐसे ही शबह, शिब और शबी, ये तीनों अल्फाज मिसल में भी और तशबीह जिसको हम कहते हैं इसमें भी इस्तेमाल होता है। तो लफ्जन और वजन, मानन और वजनन, ये दोनों एक दूसरे के मुतरादिफ हैं, यानी वजन भी इनका ऐसी जैसे मसल का वजन वसन की वजन पे शबह आता है, और मिसल के वजन पर शिबह आता है, और मसील के वजन पर शबी आता है। तो इनके वजन भी एक जैसे हैं और इनके माना भी तकरीबन एक जैसे हैं। तो अलबत्ता बाज़ उलमा ने मसल और मिसल और शिबह में फर्क किया, यानी ये जो आमतौर पर मिसल की जगह पर अरबी में शिब भी इस्तेमाल कर लेते हैं, या तमसील की जगह तशबीह भी इस्तेमाल कर लेते हैं, और इन दोनों को हम माना समझा जाता है कि दोनों का माना यकसा है, दोनों के मानी में कोई फर्क नहीं है, लेकिन बाज़ उलमा तशबीह और तमसील में फर्क करते हैं, यानी मिसल और शिबह में फर्क करते हैं। तो कहा जाता है मिसल कहते हैं किसी चीज को तमाम वजूहात में कोई चीज एक दूसरे के मुशाबे हो तो उसको मिसल कहा जाता है, यानी, और शिबह में ये होता है कि बास चीजें मिलती जुलती हैं तो उसको शिब कहा जाता है, यानी एक होता है कि कंप्लीट जो है एक चीज से दूसरी चीज मिलती जुलती हो तो उसके लिए मिसल की ताबीर इस्तेमाल की जाती है कि हर वजू से अलमिसल यकून मिन जमीइल वजू, किसी चीज को हम असल में किसी चीज से तशबीह देते हैं तो कोई वजह शिब होता है, अगर हम किसी चीज को किसी चीज से तशबीह देते हैं तो दोनों के दरमियान कोई एक कनेक्शन होता है जिसकी वजह से हम उसको उससे तशबीह दे रहे हैं। मसलन बाज़ हदीसों में गालिबन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ को रेशम से तशबीह दी गई है, गालिबन हज़रत अनसी की रिवायत है, मा मसस्तु रिहन वला दीबाजन अलियन मिन कफ रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उसमें रेशम को जो है वो तशबीह दी गई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ से। अब रेशम और अल्लाह के नबी के हाथ में एक कनेक्शन है, दोनों में एक चीज मुश्तरक पाई जाती है, तो जो चीज दोनों के अंदर मुश्तरक पाई जाए उसको वजह शिब कहा जाता है। इसको अच्छे से समझ ले क्योंकि आगे ये मिसाल को समझने के लिए वजह शिब जिसको हम कह रहे हैं, और आगे की दूसरी मिसालें जितनी भी कुरान मजीद में आएंगी उसको समझने के लिए ये लफ्ज आपको वजह शिब जो मैं कह रहा हूँ वो समझना जरूरी है। तो रेशम की मिसाल, रेशम की मिसाल जो है वो दी गई अल्लाह के नबी सल्लम के हाथ से, तो हाथ अल्लाह के नबी के हाथ में और रेशम में दोनों में कौन सी चीज है जो मुश्तरक है जिसको हम कॉमन कहते हैं ना, तो दोनों में कोई चीज कॉमन होगी तभी इसको इससे मिसाल दी गई। तो रेशम में और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में कौन सी चीज है जो कॉमन है? नरमी, माशाल्लाह अल्लाह ताला बरकत दे। तो नरमी यानी अनस खुद फरमाते हैं कि मैंने कोई रेशम या कोई रेशम की दो किस्में हैं हरीर और दीबाज दोनों का, कि वो रेशम मैंने कोई ऐसा नहीं छुआ जो अल्लाह के नबी के हाथ से ज्यादा नरम हो। तो ऐसा नहीं कि अल्लाह के नबी का हाथ हर एतबार से रेशम की तरह है, रेशम की तरह उसका रंग है या रेशम की तरह वो जो है वो, सिर्फ एक जो सॉफ्टनेस होता है उसको
वो दोनों के दरमियान एक कॉमन चीज है, तो वो इसको कहते हैं वजह शिप की, दोनों के दरमियान वजह शिप क्या है। नहीं नहीं मजाज इसको नहीं कहते, मजाज दूसरी चीज होती, मजाज कतान दूसरी चीज है। यहाँ पे ये यहाँ पर जो है वो तशबीह दी जा रही है, इसको तमसील या तशबीह कहते हैं। अकीदे के बाब में हम अक्सर पढ़ते हैं जैसे लई सा कमिस लिही शय, अल्लाह की मिसल कुछ भी नहीं है, तो अल्लाह के जैसा कोई भी नहीं है, जैसा जिसको हम बोलते हैं ना मिसाल, किसी चीज की मिसाल, तो वो एक होता है ना एक चीज जहन में है। अभी तारीफ इंशाल्लाह मिसाल तमसील की आई है तो मैं बताऊंगा आपको। एक चीज जहन में होती है, पर जहन एक चीज होती है जहन में और एक चीज आपकी आंखों के सामने, तो जो चीज आंखों के सामने होती है उसको समझना ज्यादा आसान होता है बनिस्बत उस चीज के जो आपके जहन में है। तो जहन में मौजूद चीज को समझाने के लिए आंखों के सामने जो चीज मौजूद है उसको जोड़ दिया जाता है कि देखो जैसे ही आंखों के सामने जो चीज दिखाई दे रही है वो वैसी ही चीज वो जहन में भी है। तो जहन में इसको जो जहन में होता है उसको कहते हैं माकूल, कि ये भी जहन के अंदर है, अक्ल में है, बहुत सारी चीजें दिखाई नहीं देती है वो अक्ल के अंदर होती है। और एक चीज होती है महसूस, जो हम देख रहे हैं यानी हिस, हमारी आंखें भी जो है हिस है, हम उसको महसूस कर रहे हैं, देख रहे हैं, सुन रहे हैं, तो ये महसूस चीजें, इसलिए हवासे खमसा जो है हमारे ना जो अल्लाह ताला ने इदराक के लिए हमको दिए, तो एक चीज वो है जो हमको देख रहे होते हैं, इसका मुशाहदा कर रहे होते हैं, और एक चीज जहन में होती है। अब निफाक जो है ना वो एक जहन में एक चीज है, वो दिखाई नहीं देता है, चाहे दिखाई नहीं दे रहा कि निफाक है यहाँ पे, तो जहन में मौजूद एक चीज को दिखाई दी जाने वाली एक चीज से तशबीह दी जा रही है ताकि मुनाफिकिन की मुनाफिकत को आप आसानी से समझ सकें, उनके मिजाज को, उनके किरदार को, उनके हालात को, उनकी सोच और समझ को आप आसानी से समझ सकें। तो एक इंसान की मिसाल दी गई और एक एक जो है एक मंजर क्रिएट किया गया, एक सिनारियो क्रिएट किया गया, एक एक समझिए कि एक सूरत हाल बनाई गई और फिर उस सूरत हाल में एक कैरेक्टर बनाया गया या कुछ कैरेक्टर बनाए गए और फिर उनकी तशवीश, उनकी परेशानी, उनकी खराबी, उनकी तकलीफ, उसकी मिसाल दी गई मुनाफिक से। तो मिसाल इसी चीज का नाम भी इंशाल्लाह ताला मैं और अच्छे से इंशाल्लाह ताला इसकी वजाहत आगे आएगी। मैं भी ये कहना चाह रहा हूँ कि ये जो वजह शिब है ना, कभी कभी ऐसा होता है कोई चीज किसी चीज के एकदम डिक टू सेम है तो उसको मिसल कहा जाएगा, तमाम वजूहत से वो एक ही जैसे हैं। और कभी ऐसा होता है कि कोई एक चीज दोनों में एक जैसी है तो उसको शिब कहा जाता है। ये बाज़ उलमा ने फर्क किया सारे लोगों ने, तो लेकिन ये आमतौर पर अकीदे में बहस आती है तमसील और तशबी की। बहुत सारे उलमा कहते हैं कि वो जो रद्द किया गया है वो तमसील का रद्द किया गया, तशबी का रद्द नहीं किया गया, वो एक अलग बहस है। मैं बस ये चाह रहा हूँ कि जो आप लुगत पढ़ने वाले हैं वो एक जरा सा ये बात उनके जहन में रहे कि कहीं कहीं उलमा, जब आमतौर पर उलमा मिस्ल और शिब में फर्क नहीं करते, यानी तमसील और तशबी में फर्क नहीं करते, इसलिए अकीदे में आपको तशबी का भी इनकार मिल जाएगा, तमसील का भी इनकार मिल जाएगा। बाज़ उलमा फर्क करते हैं, तो जो लोग फर्क करते हैं वो फर्क क्यों करते हैं, हो सकता है कभी ये सवाल आपके पास आ जाए, आमतौर पर अकीदे में बहुत सवाल आता है। तो अगर जहां पे आपके पास ये सवाल आ जाए कि मिस्ल और शिब में क्या फर्क है या तमसील और तशबी में क्या फर्क है, तो आप उसको बयान कर ले जाए। इसलिए एक नुक्ता मैं आप लोगों के सामने रख रहा हूँ कि तमसील जो है, मिस्ल जो है, वो मिन जमील वजू, एक चीज दूसरी चीज से तमाम एतबार से एक जैसी है तो उसको मिस्ल कहा जाता है, फला जो है वो फला की मिस्ल है। और कोई चीज किसी चीज से बिल्कुल तो एक जैसी नहीं है लेकिन कुछ चीजें उसकी कॉमन है, बाज़िल वजू, बाज़ चीजों में वो कॉमन है, बिल्कुल तो एक जैसी नहीं लेकिन बाज़ चीजों में वो कॉमन है, तो उसको कहा जाता है शिब। तो तशबी और तमसील में या शिब और मिस्ल में फर्क होता है, मिस्ल हर मामले में एक जैसे हों और शिब कुछ मामलात में एक जैसे हों। अलमिसलो यकूनु मिन जमीइल वुजू, मिस्ल जो है वो तमाम वुजू में एक जैसा होता है और शिब जो है वो फी बाज़िल वुजू, और शिब जो है वो बाज़ वुजू में बाज़ एतबारात से एक जैसा होता है। अब मिसाल का, क्योंकि एक पहली मिसाल आ रही है तो मिसाल कहते किसको किसको है ये हम समझ लेते हैं। तशबीह शैइन बिशैइन फी हुक्मिही, किसी चीज के हुक्म में, ये अल्लामा इब्न कय्यिम रहमहुल्लाह की तारीफ है। और ये जो है अमसाल जो है वो बाकायदा कुरान की साइंसेज में से एक साइंस है। आपको पता होगा मैंने शुरू में ही बताया कि कुरान खुद अपने आप में इटसेल्फ, कुरान की बहुत सारी साइंसेज है, कुरान की बहुत सारे उलूम है जिनको उलूमुल कुरान के नाम से जाना जाता है, साइंसेज ऑफ कुरान। तो उनमें से एक इल्म बाकायदा जो है वो है अमसालुल कुरान, अल इल्मुल अमसाल का, या अमसालुल कुरान का, कुरान की मिसालें। इस पर मुस्तकिल उलमा ने जखीम जखीम किताबें लिखी हैं जिसमें सिर्फ चुन चुन करके कुरान मजीद में जहां जहां मिसालें बयान की गई हैं उन मिसालों की तशरीह की गई है। तो इसको इल्मुल अमसाल कहा जाता है और ये बहुत अहम इल्म माना जाता है, इसकी बड़ी रिफअत है, बड़ी शान है, बड़ी कद्र वाला इल्म ये माना जाता है। तो मिसाल कहते किसको है, डेफिनेशन क्या है मिसाल की, तशबीह शैइन बिशैइन फी हुक्मिही, किसी चीज को दूसरी चीज के से तशबीह देना
हुक्म के मामले में कि दोनों का हुक्म एक जैसा है। वह तकरीबुल माकूल मिनल महसूस। अब ये देखिए जो मैंने कहा था कि एक चीज है माकूल, आपके जहन में है, अब वो जहन वाली चीज को तो मैं दिखा नहीं सकता ना, वो मेरे जहन में, मैं आपको कोई मेरे दिमाग में कोई पर्दा नहीं लगा हुआ है कि मैं बटन दबा करके रिमोट दबाऊं और आप मेरे दिमाग में देखने लगे। तो एक चीज है वो माकूल है, मैं क्या करता हूँ एक वैसा मंजर क्रिएट कर देता हूँ, एक चीज जो आप देख सकते हैं, मैं अनदेखी चीज को देखी चीज से डिफाइन करता हूँ, क्यों, ताकि आप बेहतर तरीके से समझ सकें। एक चीज वो देखी नहीं जा सकती, वो मेरे जहन में, अब मैं मुनाफिकत देखने वाली चीज नहीं है जो आपको दिखाई दे, तो मैं एक किरदार के जरिए से और एक सूरत हाल के जरिए से, एक सूरत हाल, एक मंजर, एक जो है माहौल क्रिएट करके और उसमें कुछ लोगों को रख करके मैं दिखाता हूँ कि देखो ऐसा ऐसा जब होगा उसमें ये लोगों की जो हालत होगी यही हालत मुनाफिक की होती है। वो जो तशवीश है मुनाफिक की वो तो आप नहीं देख सकते, लेकिन आप ये महसूस कर सकते हैं कि कोई जो है अंधेरी रात हो, सख्त बारिश हो रही हो और बिजली कड़क रही हो और बादल जो है वो गरज रहे हों और उसमें कोई एक आदमी सा सहमा हुआ है, अब ये आप महसूस कर सकते हैं। अब आपने जब ये महसूस कर लिया कि हाँ ऐसा आदमी जो बिल्कुल बिजली की गरज सुन करके जो है वो बादल गरजने की गरज सुन करके बिल्कुल सहम जाता है और अपने कानों में उंगलियां डाल जाता है, तो उसके खौफ का आलम क्या होगा, आपने उसको समझ लिया, तो फिर ये बताया जा रहा है कि यही हाल मुनाफिक का होता है। तो एक चीज है कि वो जहन के अंदर है, वो आप देख नहीं सकते, मुझे वो दिखाना है आपको कि कैसे मैं दिखाऊं, तो मैं एक मंजर बतौर मिसाल जो देख सकते हैं आप, जब ये मैं ये बताता हूं तो वो आपको दिखाई देता है, ये मंजर जब मैं जबान से सुना रहा हूं तो आप अपनी आंखें बंद करके वो पूरा मंजर देख सकते हैं। कोई आदमी सहरा में है, एक जमात सहरा के अंदर है और घटा टोप अंधेरा है और कहीं कदम को कदम दिखाई नहीं दे रहे, आंखों से दिखाई नहीं दे रहा कहां जाना है और लंबा सफर कोई तय करना है, तो किसी ने एक थोड़ी सी रोशनी जला दी तो सारी चीजें रोशन हो गई, रास्ता दिखाई देने लगा, सारी चीजें वाजे हो गई, लेकिन ये रोशनी थोड़ी देर के लिए थी फिर अंधेरा हो गया। अब ऐसे अंधेरे में आदमी को पता ही नहीं चल रहा कहाँ जाना है, बीच सहरा में कोई अलामत नहीं है, कोई रोशनी नहीं है, तो अंधेरे में आदमी कहाँ जाएगा। अब ये मंजर आप देख सकते हैं, मतलब देख सकते हैं मतलब आप अपनी आंखें बंद करेंगे इमेजिन कर सकते हैं आप उसको, तो मैं एक देखे जाने लायक मंजर को उसकी मंजर कशी करता हूं ताकि उस मंजर के जरिए से मैं वो चीज समझा सकूं जो दिखाई नहीं दे रही, मुनाफिकत नहीं दिखाई दे रही है, मुनाफिक का जो उसके चेहरे पर जो तशवीश है, जो परेशानी है, जो घबराहट है, वो देखी जाने वाली चीज नहीं है, पर उसको महसूस कराने के लिए मैं एक सिचुएशन एक आपके सामने रख देता हूँ, उस सिचुएशन से जो देखी जा सकती है, महसूस करने वाली चीज है, उस सिचुएशन से आप मुनाफिक की हालत को समझ रहे हैं, और मैं यही चाहता हूं कि इस सिचुएशन को आप एक मरतबा इमेजिन करें ताकि आप मुनाफिक की उस तशवीश को समझ सकें। तो तकरीबुल माकूल मिनल महसूस, ये जो अल्लाह में कहेगा कि एक चीज है माकूल जहन में है, उसको करीब करने के लिए मैं आप समझने के लिए कि आप उसके करीब हो सके जहन, मैं महसूस से उसको तशवीह देता हूँ, और अहदुल महसूस है मिनल आखर, या दो महसूस की जाने वाली चीजों को मैं, कभी ऐसा होता है कोई चीज वाकईतन महसूस की जा सकती हो तो मैं उसको महसूस को महसूस से तशबीह देता हूँ। मसलन कुरान मजीद में देखिए एक मिसाल ये बयान की गई मौहीद की और काफिर की, ये ज़रबल्लाहु मसलन मुतशाकिसैन व रजुलन सलम अली रजुल, कैसे है आप में से कोई अगर जो है ना अपने बच्चे को पढ़ाना चाहता हो तो उसको उसको हाफिज जरूर बनाना चाहिए, वरना हम लोगों को बार बार सहारा लेना पड़ता है। हाँ, सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 29 है, ज़रबल्लाहु मसलन रजुलन फीही शुरका मुतशाकिसून वरजुलन सलम अली रजुल हल यस्तवियानि मसला अल्हम्दुलिल्लाहि बल अक्सरुहुम ला यालमून। देखिए कितनी प्यारी मिसाल है, अल्लाह ताला ने मुशरिक की और मौहिद की मिसाल बयान फरमाई, कहा कि दो गुलामों को इमेजिन करो, एक गुलाम है जिसके बहुत सारे सरदार हैं, उसके जो है वो बहुत सारे सरदार हैं, अब ऐसे गुलाम की क्या हालत होगी, एक सरदार कह रहा है बैठ जाओ, दूसरा कहता है खड़े हो जाओ, एक कहता है सो जाओ, दूसरा कहता है बाजार जाओ, एक कहता है फला खाना बनाओ, दूसरा कहता है फला खाना बनाओ, क्या हालत हो जाएगी ऐसा गुलाम जिसके बहुत सारे सरदार हों, क्या हालत उसकी हो जाएगी। तो अल्लाह ने फरमाया ज़रबल्लाहु मसलन रजुलन फीही शुरका मुतशाकिसून, कि अल्लाह ताला ऐसे दो शुरका ऐसे आदमी की मिसाल बयान कर रहा है कि उसमें बहुत सारे लोग उसके शरीक मालिक हैं, उसके मालिक बहुत सारे लोग हैं,
वो हैरान हो जाएगा, वो परेशान हो जाएगा, एक को खुश करेगा तो दूसरा नाराज हो जाएगा, दूसरे को खुश करेगा तीसरा नाराज हो जाएगा, किस किस को खुश करे वो भाई, एक वक्त इतने सारे लोगों को खुश करना इंसान के बस की बात नहीं है। वरजुलन सलम अली रजुल, और एक आदमी है उसका सिर्फ एक ही मालिक है, वो एक ही मालिक के सुपुर्द है, उसके लिए आसान है अपने मालिक को खुश करना, मालिक उससे जो चाहेगा वो कर सकता है। तो अल्लाह ने यही मिसाल जो है वो शिर्क की और मौहीद के बयान की। तो अब शिर्क और तौहीद ये तो एक दिखाई देने वाली चीज है, तो शिर्क और तौहीद की मिसाल अल्लाह ताला ने बताई। देखो मुशरिक की हालत ऐसा ही है कि उसके बहुत सारे माबूद हैं, पानी का अलग माबूद, खाने का अलग माबूद, इल्म का अलग माबूद, मौसीकी का अलग माबूद, औलाद देने वाला कोई और है, रिस्क देने वाला कोई और है, जंगों में फतह नुसरत देने वाला कोई और है, इसको सबको खुश करना है, ये नहीं कर पाएगा, ये बिल्कुल हैरान परेशान है, किसके लिए क्या क्या करे, इसकी तरफ तवज्जो दे तो वो ज़हन से निकल जाएगा, उसकी तरफ तवज्जो देगा तो वो ज़हन से निकल जाएगा। और मौहीद को देखो उसका कोई टेंशन ही नहीं है, सलाम अली रजुल, जैसे एक गुलाम होता है वो बस उसका एक ही आका है, बस उसी आका के पीछे लगे रहना है, उसी की बात मानना है, उसी के कहे पे चलना है, तो वो कितना मुतमईन है, उसको कोई टेंशन नहीं है। तो यही मिसाल, अब ये गुलाम की मिसाल दी, गुलाम जिसको आप देखते हैं अपनी आंखों से, गुलाम की मिसाल मुशरिक और मौहीद से दी। तो कभी कभी होता है दो महसूस, दो चीज, दोनों चीज आप मुशरिक और मौहीद को भी दे सकते हैं और गुलाम को भी देख सकते हैं। तो गुलाम की मिसाल दे करके मुशरिक मौहीद को समझाया गया, और कुछ चीजें दिखाई नहीं देती, वो सिर्फ अक्ल में होती है, सिर्फ दिमाग में होती है, सिर्फ आपके उसको सिर्फ आप जो है वो अर्ज होती है, वो चीजें कोई सामान नहीं होती, कोई देखी जाने वाली चीज नहीं होती। तो उनको समझाने के लिए माकूल को महसूस से करीब किया जाता है, दोनों को एक दूसरे से मिसाल दे करके। तो ये मिसाल की तारीफ है, मिसाल में बुनियादी तौर पर ही होगी। और इल्मुल अमसाल, मैंने बताया कि ये पूरी साइंस है इल्मुल अमसाल के नाम से कुरान मजीद की, और ये बहुत अहम मौजू है, हाँ बल्कि बाकायदा इस पर कई किताबें लिखी गई। इमाम मावर्दी जो है वो बहुत मशहूर आलिम है, उन्होंने सबसे पहले अमसाल पर किताब लिखी, और वो कहते हैं इल्मुल अमसाल मिन अजल उलूमिल कुरान, कि इल्मुल अमसाल ये कुरान के उलूम में सबसे ज्यादा शर्फ वाला, जलील बोलते हैं ना शर्फ वाला, उसी से अजल इसमें तफजील है। ये कुरान के उलूम तो बहुत सारे हैं, उन सारे उलूम में सबसे अफजल इल्म जो है वो है अमसालुल कुरान का, इल्मुल अमसाल का। वन्नासु फी गफलतिन अनहु, लेकिन लोग इससे बहुत गफलत में, यानी अमसाल बहुत अहम है इसके बावजूद लोग इसमें बहुत गफलत में है। इमाम जो है शेख ताहिर बिन आशूर, ये इनकी बड़ी मशहूर तफसीर है अत-तहरीर व तनवीर, उसमें वो लिखते हैं व तमसीलो मनज़ा जलील बदीउ मिन मनाज़िल उलमा, कि मनाज़िल बुलागा ला यब लोगो इला महासिन ही गैर खासती हैं, कि जो बलीग लोग होते हैं ना, जो बलागत में इससे पहले भी आजाद कर चुका हूँ कि जो एलिक्वेंस होता है जबान का, जो जबान की मिठास होती है, या उससे आगे बढ़ करके जो जबान का हुस्न होता है, वो जबान के अंदर हुस्न जो है वो पैदा कहाँ से होता है, उसके पैदा करने की जो बहुत सारे तरीके हैं जबान में हुस्न पैदा करने के, उनमें से एक तरीका है मिसालें ले आना, चीज़ों की मिसालें ले आना। आप देखते हैं ना शायरी में हमारे यहाँ पे कितना, यानी आदमी जब शायर जो है वो अपनी किसी के हुस्न का बयान शुरू करता है तो फिर वो जमीन आसमान के कलाबी मिला देता है, वो किसी की जुल्फ को जो है वो घटाओं के अंधेरे से तशबीह देता है, कभी जो है वो आंखों की तशबीह, कभी वो पूरी शख्सियत को जो है वो चलने फिरने को हिरन से तशबीह दे देता है। वो मिर्ज़ा मीर का बड़ा खूबसूरत सा शेर है, नाजुकी उनके लब की क्या कही है, पंखड़ी एक गुलाब किसी है, तो वो होठों की नाजुकी बयान करने के लिए गुलाब की मिसाल दे रहा है। तो आप देखेंगे कि ये ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई अदीब हो और वो मिसालों का इस्तेमाल ना करे। कोई इंसान एक फसीह कलाम करना चाहता हो, अच्छा कलाम करना चाहता हो, और कलाम के अंदर हुस्न पैदा करना चाहता हो, और बगैर मिसालों के कलाम के अंदर हुस्न पैदा हो जाए, ऐसा नहीं होगा। इसलिए सारे बुलागा जो अदीब होते हैं, जो बड़े, जो जिनका मतलब बड़े लिटरेचर दुनिया के अंदर जो भी है किसी भी जबान में हो, जब आप उसको पढ़ेंगे तो इससे ये मुमकिन ही नहीं है कि कोई लिटरेचर जो है वो बगैर मिसालों के बड़ा हो जाए, क्योंकि बलागत और खास तौर पे अरबी में, अरबी में तो आप देखेंगे ना अरबी शायरी जो जाहिली शायरी उसमें आप पढ़ें तो आपको कदम कदम पर, यानी आप देखेंगे ना अरबी शोरा ने सिर्फ अपनी उठनियों की तारीफ में क्या क्या जमीन आसमान के कलाबी मिला दिए। मैंने याद, मुझे याद रहे वो बहुत मशहूर हमारे मदरसे में पढ़ाई जाती किताब अल-मुअल्लक़ातु सबा, वो जो बड़े कसीदे लिखे गए थे जिसको, यानी अरबों में क्योंकि शायरी का रिवाज बहुत ज्यादा था, तो कोई बहुत अच्छा कसीदा अगर नज्म लिख देता था तो उसकी नज्म ले जाकर के काबा की दीवार पे टंगा दी जाती थी। तो ऐसे 7 कसीदे हैं, बाज़ुल मने का 10 कसीदे, तो वो 7 कसीदे हैं मदरसे में पढ़ाए जाते हैं, तो उसको आप पढ़िए। तो सिर्फ अपने ऊँटनी का हुस्न बयान करने के लिए ना
वो जो है शहर जमीन आसमान एक कर देता है, वो मतलब उसके एक एक उसकी नाक की तारीफ, उसके कदम की तारीफ, ऊंटनी के महबूब को तो जाने दें आप। यानी मुझे याद आ रहा है इब्नुल कैस के किसी शेर में उसने अपने मेहमानों के लिए ऊंटनी ज़बह की और ऊंटनी में के गोश में जो चर्बी होती है ना, उस चर्बी को उसने तशबीह दी रेशम के टुकड़ों से, यानी जो रेशम ऐसे रेशम के जो टुकड़े होते, तो बाकी वो चर्बियां ऐसी थी उसमें जब मैंने ऊंटनी उस ऊंट को ज़बह किया गोया कि वो रेशम के गुच्छे हों, गुच्छे समझते हैं ना धागों के गुच्छे जो होते हैं, तो उसने उस चर्बी वाले गोश्त को जो है वो रेशम के गुच्छों से तशबीह दी। तो अरबों में खास तौर पे आपको मिलेगा, अरबी शायरी के अंदर बहुत ज्यादा मिलेगा आपको कि वो जो है यानी वो जो ऊंट की मेंगनियां होती है ना, वो जो उसके वो खाना के बाद जो पखाना उसका होता है, उसकी तक के तशबीह जो है वो अलग अलग चीजों से देते हैं शोरा। तो अरबों के यहाँ तशबीह और तमसील का रिवाज बहुत ज्यादा था, इसलिए आप कुरान मजीद में भी मिसालें बहुत ज्यादा देखेंगे। और ये मैं खास अरबी की बात कर रहा हूँ, वरना हर जबान में जो है वो बलीग कलाम अगर आदमी करना चाहता है, जो लिटरेचर होता है जबान का, उसको आप पढ़ेंगे तो आप ये देखेंगे कि कोई लिटरेचर बड़ा जो है वो मिसालों से खाली नहीं है। तो कुरान तो सबसे बलीग कलाम है, तो ऐसा कैसे हो सकता है कुरान जो है वो मिसालों से खाली हो? और क्योंकि अल्लाह ताला ने चाहा है कि अल्लाह ताला जो भी अल्लाह ताला बयान करना चाहता है अपने बंदों के लिए उसको खोल करके वाजे कर दे, तो ये अल्लाह ताला का एक तरह से नेमत है, अल्लाह ताला का एहसान है कि अल्लाह ने सिर्फ मानी के बयान पर इक्तफा नहीं किया बल्कि मिसालों के जरिए से उन मानी को वादे कर दिया ताकि अल्लाह के बंदे उसको समझ सके। तो ये गोया कि अल्लाह ताला की एक रहमत है कि अल्लाह ताला ने बंदों की आसानी के लिए चीजों को मिसालों से वाजे कर दिया। अच्छा, ये देखिए एक बड़ी प्यारी सी बात हाफिज इब्न कसीर रहमतुल्लाह ने फरमाई है, वो कहते हैं कि قال بعض السلف, بعض سلف कहते हैं, اذا سمعت المثل في القران فلم افهمه بقيت على نفسي, कि जब मैं कुरान मजीद में कोई मिसाल सुनता हूँ فلم افهمه और मैं उसको समझ नहीं पाता हूँ, मेरे समझ में नहीं आती वो मिसाल, بقيت على نفسي, तो मैं अपनी नफ्स पर रोता हूँ। यानी अगर मैंने कोई मिसाल सुनी और मुझे वो समझ में नहीं आई तो मैं रो पड़ता हूँ। क्यों? لأن الله تعالى يقول, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया تلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون, कि ये जो मिसालें हैं हम लोगों के लिए बयान करते हैं, وما يعقلها إلا العالمون, लेकिन इन मिसालों को उलमा ही समझ सकते हैं, इल्म वाले ही समझ सकते हैं। तो अगर कोई मिसाल मुझे समझ में नहीं आती तो मैं समझता हूँ कि अलालिम, मैं अलालिम नहीं हूँ, वो अलालिम नहीं हूँ जिनके लिए अल्लाह ताला ने मिसालें बयान फरमाई, तो मुझे रोना आ जाता है कि मैं अभी उस कैटेगरी में नहीं पहुंचा हूँ अलालिम वाली कैटेगरी में, इसलिए मुझे ये मिसालें समझ में नहीं आ रही। अल्लाह ने फरमाया ये मिसालें हम लोगों के लिए बयान करते हैं, वह माकिल हुआ इल्ल, कौन सी आयत है, आयत नंबर लिखना हो गया हमें, सूरह अनकबूत की आयत नंबर 42। अल्लाह ने फरमाया ये मिसालें हम लोगों के लिए बयान करते हैं, वह माकिल हुआ इल्ल आलिमून, और इसको सिर्फ आलिम ही समझ सकते हैं, इल्म वाले ही समझ सकते हैं। तो गोया कि मैं इल्म वाला नहीं हूँ इसलिए मुझे समझ में नहीं आ रहा, और इल्म वाला ना होने पर मुझको अफसोस है इसलिए मैं रो पड़ता हूँ। तो इससे पता चलता है कि कुरान मजीद के अमसाल जो हैं, कुरान मजीद की जो मिसालें हैं, उन मिसालों की बहुत ज्यादा अहमियत है। अच्छा, मिसाल के लिए इंग्लिश में क्या लफ्ज आता है? तो एग्जांपल्स जो बयान किए जाते हैं वो एक तरह से अल्लाह का एहसान है कि अल्लाह ताला ने हमारे दीन के फहम के लिए, हमारे लिए आसानी के लिए अल्लाह ताला ने मिसालें भी बयान कर दी हैं। अल्लाह ताला, ये अहले ईमान पर अल्लाह का एहसान है। तो बहरहाल ये तो एक तमहीदी बात थी क्योंकि ये पहली मरतबा एक मिसाल हमारे सामने आई है, तो बेहतर हमने ये समझा कि मिसालों के बारे में एक जो है वो आप लोगों के सामने एक तमहीदी बात हो जाए, एक कुरान की मिसालें जो होती हैं वो उसके बारे में कुछ बुनियादी कवायद और बुनियादी बातें आप समझ जाएं। अब अल्लाह ताला ने यहाँ पे मुनाफिकीन की मिसाल बयान फरमाई, मसलहुम कमसली लजी इस्तौकद नारा فَلَمَّا أَضَاءَتْ مَا حَوْلَهُ ذَهَبَ اللَّهُ بِنُورِهِمْ وَتَرَكَهُمْ فِي ظُلُمَاتٍ لَّا يُبْصِرُونَ صُمٌّ بُكْمٌ عُمْيٌ فَهُمْ لَا يَرْجِعُونَ। अल्लाह ताला ने यहाँ पर मुनाफिकीन की दो मिसालें बयान की हैं। पहली मिसाल है नूरी और दूसरी मिसाल है, पहली मिसाल है नारी और दूसरी मिसाल है माई। मसलहुम, पहले हम तर्जुमा देख लेते हैं सादा सा, मसलहुम कमसल लज़ी इस्तौकद नारा, उनकी मिसाल कमसल लज़ी इस्तौकद नारा, उस आदमी की तरह है जिसने आग जलाई, खूब आग जलाई, अच्छी आग जलाई, या इस्तौकदा के दूसरे माना हो सकते हैं उसने किसी से तलब किया कि तुम आग जलाओ, दोनों माना हो सकते हैं, आगे तफसील आ रही है इंशाल्लाह ताला कि उसने, आम तौर पे उलमा ने आग जलाई तर्जुमा किया है, इस्तौकदा नारा, उसने आग जलाई, लेकिन ये इस्तौकदा
यानी अच्छी आग जलाई, क्योंकि औ कदा का मतलब होता है आग जलाना और उसमें सा तीन लगा दिया गया तो उसमें सा और ता लगा दिया गया तो उसमें मुबालगा के माने पैदा हो गए, तो इस तौ कदा ना आ रहा है। इसलिए मैं कहता हूँ आमतौर पर उर्दू तर्जुमे में जो है वो मानी पैदा नहीं कर पाते मुफस्सिरीन या मुतर्जिमीन जो अरबी लफ्ज का तकाजा होते हैं, क्योंकि इस तौ कदा का तर्जुमा आमतौर पर आग जलाई से लोगों ने किया है, लेकिन आग जलाने के लिए औकदा का लफ्ज आता है अरबी में, इस तौकदा में मुबालगा का माना पाया जाता है। तो यानी उसने मतलब यह है कि उसने अच्छे से आग जला ली। फलम्मा अदाअत मा हौलहू, तो जब इर्द गिर्द की सारी चीजें उस आग ने रोशन कर दी, अदाअत ज़ौ ज़िया ये अल्फाज अरबी में इस्तेमाल होते हैं, उर्दू में भी रोशनी के, माहौल माहौल हम बोलते हैं ना इर्द गिर्द की चीजों को माहौल कहते हैं, उसी से मा हौलहू, जब आग जलाई तो आग की वजह से क्या हुआ, इर्द गिर्द की चार सारी चीजें उस आग ने रोशन कर दी। ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम, तो अल्लाह ताला ने उनसे उनकी उनके नूर को उनकी रोशनी को छीन लिया, वतरकहुम फी ज़ुलुमातिल ला युबसिरून, और उनको अल्लाह ताला ने छोड़ दिया अंधेरों में जहां वो देख नहीं सकते। सुम्मुम बुकमुन उम्युन फहुम ला यर्जिउन, ये सब के सब गूंगे बहरे हैं, गूंगे हैं और अंधे हैं, ला यर्जिउन ये वापस लौट करके नहीं आने वाले। तो अल्लाह ताला ने ये पहली मिसाल दी है आग की मिसाल, और इसके बाद बारिश से अल्लाह ताला ने मिसाल दी वो जो इंशाल्लाह इसके बाद आ रही है। तो मिसालों को पहले हम अच्छे से समझते हैं इंशाल्लाह ताला। मसलहुम कमसलिल लज़ी इस्तौक़दा नारा, इनकी मिसाल उसकी तरह है, इस्तौक़दा नारा जिसने आग जलाई, फलम्मा अदाअत मा हौलहू, तो जब उसके इर्द गिर्द की सारी चीजें रोशन हो गई, ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम, अचानक अल्लाह ताला ने उनकी रोशनी सल्ब कर ली, उनकी रोशनी अल्लाह ताला ने छीन ली, वतरकहुम फी ज़ुलुमातिल ला युबसिरून, और अंधेरे में उनको छोड़ दिया जहां उनको कुछ दिखाई नहीं दे रहा। सुम्मुम बुक्मुन उम्युन फहुम ला यर्जिउन, और ये सब के सब बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं, इनको कुछ भी, फहुम ला यर्जिउन, ये लौट करके नहीं आने वाले। तो दूसरी एक मिसाल है नारी, नार का मतलब क्या होता है आग, तो एक मिसाल दी आग से और एक मिसाल दी माई, माई यानी पानी। आगे वाली मिसाल है औकसय्यिबिन मिनस समाई फीहि ज़ुलुमातुन वरअदुन वबर्क, बारिश से अल्लाह ताला ने मिसाल दी। तो पहली मिसाल है आग से और दूसरी मिसाल है पानी से यानी बारिश से। और आग और पानी ये दोनों चीजें हमारी जिंदगी का बड़ा अहम हिस्सा होती हैं। आग से हम रोशनी हासिल करते हैं, आग से हम रास्ता देखते हैं, आग से हमारे लिए चीजें वाजे होती हैं, आग से अंधेरा दूर होता है। आग जो है वो एक रहनुमाई का इस्तेआरा है, आग जो है वो एक रास्ता देखने के लिए एक लाजमी चीज है। तो आग जो है वो रोशनी है, और रोशनी जो है वो हमारी जिंदगी का एक बहुत अहम हिस्सा है, अंधेरा जो है वो हमको गुमराही की तरफ लेकर के जाता है। तो एक तरह से जो है कुरान की, अल्लाह के रसूल की, अल्लाह के रसूल जो दीन लेकर के आए उसकी, अल्लाह ताला आसमान से जो वही नादिल कराता है करता है उसकी मिसाल आग से दी, कि गोया वो आग है जो रास्ता दिखाती है, वो नूर है जिससे हक व बातिल वाजे हो जाता है, वो रोशनी है जिसके जरिए से इंसान शर और खैर में फर्क कर सकता है। तो आग हमारी जिंदगी का एक बहुत लाजमी जुज है, और आग जब भी बंदे ने ईजाद की होगी, इंसानों ने ईजाद की होगी, तो वो एक बहुत बड़ी कामयाबी होगी इंसानों के लिए। और हम आज के जमाने में भी आग जो है वो किसी भी शक्ल में हो, एक जो हमारे यहाँ लाइट है वो भी एक तरह से आग ही की एक शक्ल है, तो वो हमारी जिंदगी की बहुत बड़ी जरूरत है। तो एक आग से मिसाल दी और दूसरी मिसाल दी पानी से। तो पानी भी जो है, पानी की तो अल्लाह ताला फरमाए कि हमने हर जिंदा चीज को जो हयात दी है वो पानी से दी है। वजअलना मिनल माई कुल्ल शैइन हय्या, कि हमने हर पानी हर चीज को जो है जिंदगी पानी से अता फरमाई है। तो पानी में जो है वो जिंदगी है, तो गोया कि जो अल्लाह ताला वही नाजिल करता है उसमें हयात है हमारे लिए, उसमें जिंदगी है हमारे लिए, और उस वही के बगैर जिंदगी जिंदगी नहीं है, उस वही के बगैर हम मर जाएंगे। वो कुरान, वो दीन जो अल्लाह ताला ने इंसानियत के लिए नाजिल किया है, इंसान अगर जिंदा रहना चाहता है हकीकी मानों में, तो वो उस दीन का, उस वही का मोहताज है। ये वही जिस्मों में, माशरे में, समाज में, खानदान में, मुल्कों में जिंदगी डालती है, और इस वही के बगैर जो जो माशरा इस वही से खाली हो गोया कि वो मुर्दा माशरा है। जो शख्स इस वही के रास्ते पर नहीं चलता गोया कि वो मुर्दा है, वो जिंदगी से आरी है वो शख्स। जो मुल्क, जो माशरा, जो समाज, जो खानदान इस वही की जिंदगी से महरूम है वो गोया कि मुर्दा है। तो आग रोशनी है और बारिश या पानी जो है वो जिंदगी है, और रोशनी और जिंदगी ये दोनों हमारी जरूरतें हैं। इन दोनों के बगैर हम जिंदा नहीं रह सकते, हम सीधे रास्ते पर नहीं चल सकते। तो ये दोनों चीजें जो है वो, इनसे गोया कि वही की मिसाल अल्लाह ताला ने इन दो चीजों से दी। और सिर्फ इस एक मकाम पर नहीं, इसके अलावा भी कुरान मजीद में
دیگر مقامات پر اللہ رب العالمین نے وہی کو جو ہے وہ پانی سے بھی تشبیہ دی ہے اور آگ سے بھی تشبیہ دی ہے. یہ سورہ رعد کی بہت مشہور آیت ہے, انزل من السماء ماء فسالت اودیۃ بقدرها فاحتمل السیل زبدا. اللہ تعالیٰ نے پانی کی مثال دی, اللہ تعالیٰ آسمان سے پانی برساتا ہے, پانی جب تیز بارش اس کی ہوتی ہے اور پانی کا ایک ریلا نکلتا ہے تو پانی جو پانی میں جو جھاگ ہوتا ہے, جو فضول کی چیزیں ہوتی ہیں, وہ جھاگ میں اوپر اٹھ کر کے آ جاتی ہیں اور ان جھاگوں کو پانی الگ کر کے جب وہ دریا میں بہتا ہے تو پھر وہ ایک صاف ستھرا پانی ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے پانی سے وہی کی مثال اس کے علاوہ بھی آیتوں میں دی ہیں. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے آگ سے بھی مثال دی ہے. اسی آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ او متاع زبد مثلہ کہاں گیا, ہاں ومما یوقدون علیہ فی النار ابتغاء حلیۃ او متاع زبد مثلہ, کہ جب کوئی سونا ہے تو اس سونے کو یا چاندی کو جب خالص بنانا ہوتا ہے تو اس کو آگ میں پگھلایا جاتا ہے. آگ میں پگھلانے سے کیا ہوتا ہے کہ وہ جو اس کے اندر کا کوڑا کرکٹ ہوتا ہے, جو اس کے اندر کی فضول چیزیں ہوتی ہیں, وہ باہر آ جاتی ہیں, وہ نکل جاتی ہیں اور سونا خالص ہو جاتا ہے. تو خالص سونا کرنے کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے, اس کو آگ میں پگھلانا پڑتا ہے. تو یہ وہی بھی کیا ہے, یہ ایک طرح کی آگ ہے. اس آگ میں پگھل کر کے مومن تو خالص ہوتا ہے, وہ بچ جاتا ہے, اور جو منافق ہوتا ہے وہ سائڈ ہو جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں صرف اسی مقام پر نہیں, اس کے علاوہ بھی مقام پر یہ سورہ رعد کی آیت نمبر 17 آئی ہوئی ہے کہ یہ آیت جو ہے وہ ہماری جو آیتیں ابھی ہم پڑھ رہے ہیں اس کی تشریح کر رہی ہے کہ یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ نے وہی کو پانی سے بھی تشبیہ دی ہے اور وہی کو آگ سے بھی تشبیہ دی ہے. استوقد نارا مثلہم کمثل الذی استوقد نارا, ان کی مثال اس شخص کی طرح استوقد نارا جس نے آگ جلایا. اب میں نے بتایا کہ استوقد جو ہے وہ دو معنوں میں ہو سکتے ہیں. پہلا تو یہ سا اور تا, سین اور تا, یہ جو دونوں تاکید کے لیے آئے ہیں استوقدا, جیسے استجاب لہم ربہم, استجاب یعنی اجابا, اللہ تعالیٰ نے ان سے ان کی دعائیں سن لی. تو کبھی کبھی ہوتا ہے کہ سادہ سا ایک فعل ہوتا ہے اس میں تاکید پیدا کرنے کے لیے اس کو باب استفعال سے لیا جاتا ہے, یعنی سین اور تا کا اضافہ کر دیا جاتا ہے. تو اصلا یہ اوقدا نعرہ تھا لیکن یہاں پر تاکید یا مبالغہ مقصود تھا, تو تاکید اور مبالغے کے لیے اوقدا کو استوقدا کر دیا گیا, یعنی اس نے اچھے سے آگ جلا لی. ایک ترجمہ تو یہ ہوگا کہ خوب آگ جلائی اچھے سے. مثلہم کمثل الذی استوقد نارا, میں آیت پھر سے میں اوپر سے لے آتا ہوں کیونکہ یہ قرآن سامنے کھلا رہے تو زیادہ آسان ہوتا سمجھانے میں. تو مثلہم, ان کی مثال, کن کی مثال, منافقین کی مثال. کون سے منافقین؟ جنہوں نے ہدایت دے کر کی گمراہی کو خرید لیا. ان کی مثال کیا ہے؟ کمثل الذی, اس آدمی کی طرح ہیں. یہ منافق اس آدمی کی طرح سے ہیں الذي استوقد نارا, جس نے خوب اچھے سے آگ جلائی. فلما اضاءت ما حوله, اور جب وہ, اچھا تو ایک معنی میں نے بتایا یہاں پر, ایک معنی میں نے بتایا یہاں پر کہ استوقدا کا مطلب اچھے سے آگ جلا لی, فلم. اور دوسرا معنی علماء نے کہا ہے کہ یا سا اور تین جو ہے, سین اور تا, یہ طلب کے لیے آئے ہیں. یعنی یہ بھی جو ہمارے خاص طور پہ نو صرف کے اسٹوڈنٹ ہیں ان کو اچھے سمجھنا چاہیے کہ یہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ باب استفعال جو ہوتا ہے اس کے اندر طلب کے معنی پائے جاتے ہیں. یعنی جیسے استغفرا, مغفرت سے بنا استغفرا, اس نے مغفرت طلب کی. جو ہم ایک بارش کی طلب کے لیے نماز پڑھتے ہیں, کون سی نماز ہے وہ؟ ہاں بارش کی طلب کے لیے نماز پڑھتے ہیں نا, استسقا. تو دیکھیے وہاں پہ بھی سین اور تا آیا ہے. یہ جو سین اور تا آتا ہے نا, یعنی اس کو ہم اصطلاح میں کہتے ہیں باب استفعال کا جو صیغہ ہوتا ہے, تو جو باب استفعال ہوتا ہے وہ اس کے اندر طلب کے معنی پائے جاتے ہیں. استسقا یعنی پانی طلب کرنا, استغفار یعنی مغفرت طلب کرنا, اور بہت سارے ایسے الفاظ ہوں گے. ہاں استعمال, عمل طلب کرنا. استخارہ, استخارہ کا مطلب ہوتا ہے خیر طلب کرنا. جو آپ دعا پڑھتے ہیں نا استخارہ کی دعا, تو اس کا مطلب ہوتا ہے, ہاں کسی نے کہا بھی استخارہ فور ہیلپ, تو اللہ تعالیٰ سے خیر آپ طلب کرتے ہیں تو اس کو استخارہ کہتے ہیں. استعانت, نستعین میں ہم نے دیکھا تھا مدد طلب کرنا, عون مطلب مدد, اسی سے استعانت بنائے. استعاذہ, کسی سے, یہ بھی کسی بہن نے بتایا, استعاذہ پناہ طلب کرنا. تو یہ میں بتانا چاہ رہا ہوں, ایک ذہن میں رہنا چاہیے کہ جو باب استفعال آتا ہے, یہ الف سین اور تا جس میں آپ دیکھتے ہیں, تو یہ اس میں استوقدا میں بھی یہ الف اور سین اور تا یہ ایکسٹرا ہے نا, یعنی اصل تو اس میں واو قاف اور دال ہے, اسی سے وقود آتا ہے. وقود وہ ناس والحجارہ, آپ نے پڑھا قرآن کے اندر ایک آیت ہے
कि जहन्नम से अपने आप को और अपने फैमिली को बचाओ। वकूद वह नास वल हिजारा, जिसका ईंधन, वकूद यानी ईंधन। तो या इधर देखिए आप, मिम्मा युकिदून आया है जलाने के माने में। तो असल जो इसके अंदर रूट वर्ड है वो तो वाव काफ और दाल है। ये जो अलिफ सा और तीन ये अलिफ सीन और ता आया है वो क्यों आया है? तो बाज़ उलमा ने कहा कि मुबालगे के लिए आया है, और बाज़ लोगों ने कहा कि ये तलब के लिए आया है। तो अगर इस तौकदा का मतलब मुबालगा करें तो तर्जुमा होगा कि अच्छे से आग जला ली, और अगर इस तौकदा का तर्जुमा तलब से करें तो मतलब होगा उसने आग जलाने को तलब किया। एक आदमी ने तलब किया कि आग जलाओ तो उसके लिए आग जला दी गई। तो दोनों माना हो सकता है इसका, और दोनों से दोनों माना तब्दील होने से तशरीह भी अलग हो जाएगी जो इंशाल्लाह ताला आगे आ रही। तो मुनाफिक कैसे हैं? मुनाफिक उन लोगों की तरह है कि एक जमात है सहरा में जा रही है, अंधेरा है, कुछ दिखाई नहीं दे रहा और हाथ को हाथ सूझ नहीं रहे और खूब अंधेरा है, और उस अंधेरे में उन्होंने आग जलाई। ये एक आदमी ने आग जलाई या उन्होंने तलब किया तो किसी ने उनको आग जला करके दी। फलम्मा अदा मा हौलहू, जब आग जली तो इर्द गिर्द की सारी चीजें क्या हो गई? रोशन हो गई। मा हौलहू, इर्द गिर्द की चीजें रोशन हो गई, सारी चीजें उनको दिखाई देने लगी। हाँ, क्या हुआ? ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम, अल्लाह ताला ने उनके नूर को खत्म कर दिया। अब देखिए ये बड़ा, इसके अंदर जो एक मैंने बताया था आपको कुरान मजीद में इल्तिफात यानी सेगा चेंज होते रहता है खटाखट, आप उसमें एक जो है एक नुक्ता पाया जाता है। मसलन कमसली लदी, अल्लदी जमा का सेगा या वाहिद का? अल्लदी, अल्लदी मतलब क्या होता है? वाहिद का सेगा है ना, माशाल्लाह। जो यानी जिसने आग जलाई, फिर इस्तौकदा नारा, फलम्मा अदाअत मा मसलहुम हुम जमा है ना, जमा की मिसाल वाहिद से दे रहे हैं। इस्तौकदा नारा, आग जलाई, फलम्मा अदाअत मा हौलहू, मा हौलहू, हौलहू इसमें हाँ कौन सा सेगा है? वाहिद का है जमा का? वाहिद, हौलहू, हु भी वाहिद का सेगा है ना, हुम जमा का सेगा है और हु वाहिद का सेगा है। फिर अचानक जो है ना वो इल्तिफात, मैंने कहा ना इल्तिफात होता है, एक बात बोलते बोलते अचानक सेगा चेंज हो जाता है। जैसे सूरह फातिहा में हमने देखा था अलहमद रबीम दिन इया का नाबुदू, वैसे बंदा तारीफ करते हुए और हमद करते हुए गैब के सेगे से हमद कर रहा था, और जब इबादत और इस्तेआनत की बात आई तो फौरन की उसने कन्वर्ट कर दिया उसको मुखातब के सेगे से। तो यहाँ पे अदाअत इस्तअल्लज़ी, फिर जो है माहौलहू, ये सारा वाहिद का सेगा है, अचानक जो है वो इल्तिफात होकर के जमा का सेगा जाता है। ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम, अल्लाह ताला ने उनके नूर को बुझा दिया, अल्लाह ताला उनका नूर ले गया। ये भी एक खूबसूरत ताबीर है, इंशाल्लाह बात आई। इस आयत में बहुत सारे बारीक बारीक नुकते हैं, एक एक करके मैं समझाता हूँ। तो ये इल्तिफात कैसे हैं इसको, कि जब वो जलाया था तो गोया कि पूरा कौम जो है वो एक दिल की तरह था, उसके उनके दिल जो है वो रोशन थे बिल्कुल, और फिर क्या हुआ, अल्लाह ताला ने उनके नूर को गायब कर दिया। फिर यहाँ जमा का सेगा आ गया, तरकुम फी ज़ुलुमातिल ला युबसिरून, और अल्लाह ताला ने उनको छोड़ दिया अंधेरों में जहां उनको दिखाई नहीं दे रहा। अच्छा, कुछ चीजें और इसके अंदर, अल्लाह ने फरमाया आग जलाई, तो आग जलाई जब आग बुझ गई तो ज़हबल्लाहु बिनारिहिम कहना चाहिए था ना, अल्लाह ताला ने उनकी आग को खत्म कर दिया। अल्लाह ताला ने आग को खत्म कर दिया ये नहीं बोला, बल्कि अल्लाह ने बोला ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम। नूर और नार में क्या फर्क है? नूर यानी रोशनी, नार यानी फायर, नूर यानी रोशनी। तो आग जो है ना उसके अंदर दो चीजें होती हैं, एक होता है इहराक और एक होता है इशराक। आग के अंदर जो है ना वो दो चीजें होती हैं, इहराकुन व इशराकुन, इहराक और इशराक। इहराक का मतलब जलाना और इशराक का मतलब रोशनी। तो इन्होंने आग जलाई, अल्लाह ताला ने क्या किया, आग जलाती भी है और आग में रोशनी भी होती है। जलाना जो है वो एक तकलीफ दा अमर है और रोशनी जो है वो एक फायदेमंद चीज है। आग अल्लाह ने खत्म नहीं की, उस आग से जो नूर पैदा हुआ था जो उनके लिए फायदेमंद था वो खत्म कर दिया। आग यानी आग का नूर खत्म हो गया, आग से रोशनी नहीं मिल रही है, पर आग का धुआं, आग की बदबू, आग का सुलगना, आग की तपिश वो खत्म नहीं की अल्लाह ने, जो उससे उस आग का जो फायदा था वो इनसे छीन लिया है ना। इसलिए बिनारहिम नहीं कहा ज़हबल्लाहु बिनारहिम, बल्कि बिनूरिहिम कहा, अल्लाह ताला ने उनका नूर उनसे छीन लिया, अल्लाह उनके नूर को ले गया। अच्छा, छीन लेने के बजाय ले जाने का जो ताबीर इस्तेमाल की गई ना, ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम, अल्लाह ले गया। ले जाने में क्या माना, ये सब चीजें तसव्वुर करने वाली, ले जाने में एक माने क्या होते हैं कि मैं तुमसे लेकर के चला गया, इसका मतलब मैं तुम्हारे साथ नहीं हूं ना। तो गोया कि वो जो अल्लाह की माहियत है, अल्लाह का साथ होना, उसकी नफी हो रही है कि अल्लाह इनके साथ नहीं है। ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम,
अल्लाह ताला इनके जो रोशनी थी उसको लेकर चला गया अल्लाह, अब अल्लाह इनके इनका अल्लाह इनके साथ नहीं है, साथ यानी अल्लाह की मदद, अल्लाह की नुसरत, अल्लाह का ताउन इनके साथ नहीं है, अल्लाह की हिदायत और रहनुमाई इनके साथ नहीं है। तो ये ज़हबा अल्लाहु बि नूरिहिम, ये जो एक ताबीर इस्तेमाल की ना, इसमें एक माना जो है ये भी पोशीदा है कि ये अल्लाह ताला से दूर है, क्योंकि कोई कहीं से चला जाता है मतलब क्या, उससे दूर हो गया, मैं यहाँ से चला गया, नहीं मैं यहाँ पर नहीं हूँ, ये मैं इससे दूर हो गया मैं, तो वो जो एक खास ताबीर अल्लाह ताला इसमें बहुत सारी ताबीर इस्तेमाल कर सकता था, लेकिन खास तौर पे जो ज़हबा इस्तेमाल किया उससे मानी के अंदर एक नुक्ता ये पैदा हो गया कि गोया ये अल्लाह से दूर हो गए, ये अल्लाह से बिछड़ गए हैं, या अल्लाह ने इनको अपने आप से अलग कर दिया है, अल्लाह ताला ने इनको अपने आप से जुदा कर दिया है। समझ रहे हैं आप मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? तो जैसे ये भी कहा जा सकता ना, अतफा अल्लाह नूरहुम, इस तरह से कोई ताबीर इस्तेमाल कर लेते कि अल्लाह ताला ने इनकी आग को बुझा दिया या इनके नूर को बुझा दिया, पर अल्लाह ताला वो लफ्ज नहीं इस्तेमाल कर रहे, बुझाने वाला लफ्ज नहीं इस्तेमाल, ज़हब अल्लाह बिनूरिहिम, अल्लाह ले गया इनके नूर को। हाँ, तो अब जो नूर को ले गया ज़हब, बल्कि बहुत वर्ड टू वर्ड तर्जुमा करें तो होगा कि ज़हब अल्लाह, अल्लाह ताला गया बिनूरिहिम, इनके नूर के साथ, इनके नूर को लेकर के अल्लाह चला गया, यानी अल्लाह ताला ने इनसे इनका नूर छीन लिया। तो इसके माना में बहुत सारे अल्फाज आ सकते थे, उन सारे अल्फाज को छोड़ करके जो एक खास एक लफ्ज इस्तेमाल किया ज़हब अल्लाह बिनूरिहिम, इसमें एक तरह से अल्लाह की मईयत का इनकार करना मकसूद है कि अब अल्लाह इनके साथ नहीं है। अल्लाह तो ईमान वालों के साथ है ना, अल्लाह ताला साबिरों के साथ है। हाँ, इन्नल्लाह मअल्लज़ीना तक़व वल्लज़ीना हुम मुहसिनून, अल्लाह ताला तक़वे वालों के साथ है, अल्लाह ताला एहसान करने वालों के साथ है, इनके साथ अल्लाह नहीं। तो दो चीजें मैंने बताई, एक तो ये है कि आग जो है ना उसके अंदर जलाना होता है, इहराक होता है, और इशराक यानी रोशनी होती है। अल्लाह ताला ने जो नफा बख्श चीज थी आग की वो छीन ली, नूर नफा बख्श चीज थी वो छीन ली, और तपिश जो आग की एक नुकसानदा चीज होती है, धुआं जो आग की एक नुकसानदा चीज होती है वो बाकी रखी। इस आग से इनको सिर्फ नुकसान होगा, इनको फायदा नहीं होगा। व तरकहुम फी ज़ुलुमातिल ला युबसिरून, और अल्लाह ताला ने उनको ऐसे अंधेरों में छोड़ दिया है, ला युबसिरून, जहां ये देख नहीं सकते। अंधेरे क्या हैं? अंधेरे जो हैं वो शिर्क का अंधेरा, कुफर का अंधेरा, यानी इस पूरी सूरत हाल में कितनी चीजों का अंधेरा है, रात का अंधेरा है, हाँ, फिर उसके बाद बादलों का अंधेरा है, और फिर जो थोड़ी बहुत रोशनी हो सकती थी वो आग जलने से धुआं हुआ, धुएं का भी एक अंधेरा हो गया ना, तो खूब अंधेरे। एक तो वैसे रात है, रात के अंधेरे में वैसे दिखाई नहीं देता, फिर वो एक तसव्वुर करिए कि वो रात भी एकदम काली रात है, क्योंकि बिल्कुल इनके पास रोशनी नहीं है ना, ज़हब अल्लाह बिनूरिहिम, तो थोड़ी बहुत रोशनी जो है वो सितारों और चांद से हो सकती है, तो ये तसव्वुर कर लें कि बादल है, क्योंकि ज़ुलुमात आया ना, जमा आया है, तो ये तसव्वुर करें कि बादल है। एक तो अंधेरी रात, अंधेरी रात में जो थोड़ी बहुत रोशनी सितारों और चांद से हो सकती है, तो घने बादल है, तो वो सितारों की रोशनी भी नहीं आ रही है, और फिर उसके बाद ये धुआं जल गया। अब धुआं जो होता है, धुएं में तो वैसे अगर दिन के उजाले में भी धुआं तेज हो तो सामने की चीज जो नहीं दिखाई देती, जो फॉग होता है, या कभी आपने देखा होगा वो जो हमारे यहाँ धुएं वाले आते हैं तो वो जब धुआं मार करके गलियों में जाते हैं तो फिर सामने का अंधा भी नहीं दिखाई दे रहा होता है। तो ज़ुलमातुन बाज़ुहा फौका बाद, कुरान जी में बाज होंगे कि अंधेरे के ऊपर अंधेरे, अंधेरी रात ही काफी थी इनके लिए तो कि दिखाई ना देता कुछ, लेकिन ज़ुलमातुन बाज़ुहा फौका बाद, एक के ऊपर एक अंधेरा, रात का अंधेरा, फिर वो बादलों का अंधेरा, फिर ये कि वो जो धुआं है उसका, क्योंकि आग जलाई थी ना, आग बुझी, आग की रोशनी खत्म हुई है, उसका धुआं नहीं खत्म हुआ, तो वो अंधेरा, तो जैसे इस अंधेरे में आदमी को कुछ सुझाई देता है, ऐसे अंधेरे में कुछ सुझाई नहीं देता। तो यही हाल अल्लाह ताला बता रहे हैं मुनाफिकीन का है। अभी और तशरीह करता हूँ कि मुनाफिकीन का ये हाल कहते हैं। पहले ये हम आयत के अंदर जो एक बलागी पहलू है ना, बहुत प्यारे प्यारे हैं, वो देख लेते हैं। सुम्मुम बुकमुन उम्युन फहुम ला यरजिउन, ये बहरे हैं, ये गूंगे हैं, ये अंधे हैं, फहुम ला यरजिउन, इनको ये लौट के नहीं आने वाले, ला यरजिउन, ये वापस नहीं आएंगे। आयत में बारीक चीज देखें, आमतौर पर हमको यहाँ पे कोई ताबीर इस्तेमाल करनी होती तो हम कहते सुम्मुन व बुकमुन व उम्युन फहुम ला यरजिउन, हाँ, कि ये गूंगे हैं और ये बहरे हैं और गूंगे हैं और अंधे हैं, फहुम ला यरजिउन, ये वापस लौट करके नहीं आने वाले। सवाल ये पैदा होता है कि अगर सुम्मुन के बाद वाव लगा दिया जाए और बुकमुन के बाद भी वाव लगा दिया जाए, सुम्मुन व बुकमुन व उम्युन फहुम ला यरजिउन, कि ये गूंगे और ये बहरे और गूंगे और अंधे हैं, ये लौट कर नहीं आने वाले, वाव लगाने से माना पे क्या फर्क पड़ेगा?
वाव क्यों नहीं लगाया बीच में? हम तो आमतौर पर ऐसी ताबीर इस्तेमाल करते हैं तो हम किसी, जैसे हमको किसी कौम का ना फला कौम गूंगी और बहरी और अंधी है, हम ऐसा कहेंगे ना और लगा करके बोलेंगे। अल्लाह ने यहाँ पे वाव नहीं लगाया, बगैर वाव के जिक्र किया। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या फर्क पड़ेगा इससे माना पर? कोई आप में से किसी को समझ में आ रहा है? मैं भी परसों दुक्तूर फाजिल सामराई को सुन रहा था, उन्होंने बड़ा खूबसूरत नुकता बयान किया। हाँ, अरफे अतफ है, लेकिन हरफे अतफ नहीं लगाने से क्या फर्क पड़ा मैं बताता हूँ, जरा सा बारीक नुकता है। अगर सुमुन व बुकमुन व उम्यून कहा होता तो इससे मानी में एक एहतमाल, एक चांस से पैदा होता ना कि कौम में से कुछ लोग हैं जो गूंगे हैं, कुछ लोग हैं जो बहरे हैं, कुछ लोग हैं जो गूंगे हैं, कुछ लोग हैं जो अंधे, ये एहतमाल माना में पैदा हो सकता था। सुमुन व बुकमुन व उम्यून, वो कौम वाले गूंगे हैं और बहरे हैं और अंधे हैं, तो एक माना ये पैदा हो सकता था कि अच्छा कुछ लोग हैं कौम में जो बहरे हैं, और जो कुछ लोग हैं जो गूंगे हैं वो बहरे तो नहीं पर वो गूंगे हैं, और कुछ लोग हैं जो अंधे हैं। वाव लगाने से ये पैदा हो सकता था माना कि इस कौम में कुछ लोग बहरे हैं, कुछ लोग गूंगे हैं और कुछ लोग अंधे हैं। वाव दोनों माना हो सकता था पैदा, इसके अंदर एहतमाल पैदा हो जाता वाव लगाने से। तो अल्लाह, ये अब थोड़ा सा अरबी का आप मिजाज आप समझेंगे ना तो आपको समझ में आएगा। तो अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा गूंगे वो बहरे और गूंगे और अंधे, ये नहीं कहा अल्लाह ने, अल्लाह ने और हटा दे बीच में से। और हटाने से एक माना मुतय्यन हो गया कि ये सारे के सारे बहरे हैं, और ये सारे के सारे बहरे होने के साथ गूंगे भी हैं, और ये सारे के सारे गूंगे होने के साथ साथ अंधे भी हैं। वो जो एहतमाल वाव लगाने से पैदा हो सकता था, एक शक पैदा हो सकता था कि हो सकता है, जैसे किसी कौम के बारे में अगर कहना हो कि वो, किसी आदमी के बारे में कहना हो कि ये, या एक कौम के बारे में कहना हो कि इस कौम के लोग शायर हैं और अदीब हैं और खतीब हैं, तो ये बात हो सकती थी इस कौम में कुछ लोग हैं जो शायर हैं, कुछ लोग हैं जो अदीब हैं और कुछ लोग हैं जो खतीब हैं। और लगाने से ये माना पैदा हो सकता था, एक शक ये पैदा, शक हो सकता था, एहतमाल हो सकता था। तो अल्लाह ताला वो एहतमाल खत्म करना चाहता था, तो अल्लाह ताला ने वाव नहीं लगाया। सुम्मुन बुकमुन उम्युन, वो सब के सब जो है वो बहरे भी हैं, वो सब के सब गूंगे भी हैं, वो सब के सब अंधे भी हैं। यानी जो भी तरीके हो सकते थे हिदायत को हासिल करने के लिए, उनमें से कोई भी रास्ता इनके पास नहीं है। यानी एक दो देखिए, एक तो अंधेरा रास्ता, हाँ आसमान पर सूरज नहीं, आसमान पर चांद सितारे नहीं, और आग का धुआं। अब ज्यादा से ज्यादा क्या मदद हो सकती थी कि एक आदमी सुन करके अंदाजा लगाए, जैसे बहरे जो बहुत सारे लोग जो होते हैं ना अंधे होते हैं, लेकिन कुव्वत समाअत उनकी इतनी जबरदस्त होती है कि वो अपने कुव्वत समाअत के जरिए से कोई रास्ता तय कर सकते हैं, पर ये तो सुन भी नहीं सकते। यानी सुन करके कोई एक अंदाजा हो सकता था कि इस जानिब चलना चाहिए, क्या इस तरफ कोई खतरा है, इससे बचना चाहिए, तो ये सुनने के भी लायक नहीं। फिर उसके बाद ये गूंगे हैं, आदमी अंधेरे में जो है मदद तलब कर सकता है, किसी को आवाज लगा सकता है कि भाई कोई है मदद करने वाला, मेरा हाथ पकड़ लो। बुकमुन, ये गूंगे भी हैं। उम्युन, ऑफ अंधे, यानी ये अंधे ना भी होते तो भी, यानी ये अंधे होते और उसके बाद अगर रोशनी होती तो फिर ये समझ में आता कि चलो इनके अंधे होने से रोशनी का क्या फायदा, पर एक तो बाहर भी, यानी खारिज में भी इनकी रोशनी नहीं, अंदर भी अंधे हो चुके हैं। उम्युन, अंधे हो चुके हैं। अब जब यानी खारिज में भी इन्होंने जो हिदायत मिलने के सारे दरवाजे थे वो बंद कर दिए, अंदर से भी जो एक हिदायत की तरफ जाने के जो असबाब हो सकते थे वो भी बंद कर दिए। फहम ला यरजीउन, अब ये तो कभी सीधा रास्ते पे नहीं आ सकते, ये हिदायत की तरफ नहीं लौट सकते। तो आप पहले तसव्वुर करें ऐसी आदमी की बेबसी को, इमेजिन करें। मिसालें जब भी आए ना तो मिसालें क्यों दी जाती है, ताकि आप उस आदमी की गुमराही को इमेजिन कर सके कि ऐसे आदमी के लिए कितना चांस है कि वो अपनी मंजिल पर पहुंच सकेगा। एक कौम है वो निकली, एक मंजिल उसको लंबी तय करनी है, अंधेरी रात है, आसमान पर घने बादल हैं, थोड़ी देर के लिए हुआ कि एक जरा सा आग जली, रास्ता दिखाई दिया, इस आग को अगर ये जिंदा रखते, इस आग की रहनुमाई में चलते तो ये मंजिल तक पहुंच सकते थे, लेकिन इनकी शरारत की वजह से अल्लाह ने ये आग बुझा दी। अब क्या हुआ, सुम्मुन बुकमुन उम्युन, अब ये खुद भी, और फिर अल्लाह ताला ने इनकी समाअत बसारत सब कुछ छीन लिए, अब इनके लिए कितना चांस है ऐसे आदमी के लिए जो खुद भी अंधा बहरा गूंगा है, और फिर ये कि खारिज में भी सारे रास्ते बंद हैं, ऐसे आदमी के लिए कितना इम्कान आपको लगता है कि वो हिदायत के रास्ते पर अपनी मंजिल तक पहुंच सकता है?
बताइए, ऐसा आदमी पहुंच सकता कभी अपनी मंजिल पर? हाँ, कभी नहीं पहुंच सकता है, कोई चांस ही नहीं उसके पहुंचने का। यही हाल मुनाफिकीन का है, फहम लायर जीवन, ये लौट करके नहीं आने वाले, इनके लौटने के चांसेस 0% है। एक देखिए, मुनाफिकीन का मामला आम काफिरों से मुख्तलिफ है ना। काफिर जो है वो, उसको अभी उसके लिए रोशनी नहीं हुई थी, यानी एक जो आम काफिर था उस दौर का, उसके लिए हजरत खालिद बिन वलीद हैं, बहुत जमाने तक ईमान नहीं कबूल किया, तो वो रोशनी हुई नहीं उनके लिए अभी। ऐसा हो सकता है कि फिर रोशनी हो, हिदायत के रास्ते दिखाई दें और फिर उस पर चल पड़े। जो अभी काफिर है, अभी मुनाफिक नहीं हुआ है, उसके लिए ये नहीं कह सकते फहुमला यर्जियून कि वो नहीं लौट जाएंगे। उसके उसके लिए चांसेस हैं कि जब उसको हिदायत दिखेगी, हक और बातिल का फर्क समझ में आ जाएगा, तो एक उम्मीद है कि इस अटेम्प्ट से वो हिदायत की तरफ आ जाए, वो बातिल को छोड़ दे। अभी वो बातिल को हक समझ रहा है, हक को बातिल समझ रहा है, अभी चीजें खलत मलत हैं उसके लिए, उसको समझ में नहीं आ रहा है। हो सकता है जब हक अच्छे से समझ में आ जाए, बातिल वाजे हो जाए, तो हो सकता है वो लौट करके आ जाए। ये मुनाफिकीन कौन है? ये मुनाफिकीन, इनके लिए रोशनी हुई, इन्होंने हक को बातिल को देखा, खैर और शर को पहचाना, कुफ्र और इस्लाम का फर्क देख ले इन्होंने आंखों से, लेकिन फिर ये अपनी मुनाफिकत, अपनी फायदे के लिए, अपने नफ्स परस्ती में इन्होंने उस आग को बुझा दिया अपनी मुनाफिकत से। अब इनके लौटने का चांस नहीं, जो हक को पहचानने के बाद हक छोड़ करके गया उसके लौटने का चांस नहीं। जिसने हक को नहीं पहचाना, वो उसके लिए इम्कान है कि कभी अगर उसकी जिंदगी में हक वाजे हो जाए तो वापस लौट करके आ जाएगा। इन्होंने हक देख करके इनकार कर दिया, इनके सामने हक आया, अल्लाह के रसूल ने चराग जलाया, उस चराग की रोशनी में इन्होंने हक को बातिल को देख लिया, फिर कबूल नहीं किया। हक देखने के बाद कबूल नहीं किया, फिर अल्लाह ने इनसे, इनकी मुनाफिकत की वजह से इनका नूर छीन लिया, खारिज में भी इनके लिए रास्ते बंद कर दिए, इनके दिल के अंदर जो हिदायत की तलब की एक तकाजे थे वो भी अल्लाह ताला ने खत्म कर दिए। अब अल्लाह ने तय कर दिया फॉर्मला यर्जियूं, अब ये लौट करके नहीं आने वाले। अच्छा, एक नुक्ता जो है वो और इस आयत के अंदर आप देखें, गालिबन इससे पहले मैं बयान भी कर चुका हूँ, ये जो तरतीब है सुम्मुन बुकमुन उम्यून फहुमला यर्जियून, इसमें अल्लाह ताला ने सुम्मुन यानी इंसान के बहरे होने को पहले जिक्र किया, उसके बाद गुंगे होने को, उसके बाद उम्यून, उसके बाद जो है वो उसके अंधे होने को जिक्र किया। तो यानी ये सुम्मुन का जिक्र पहले क्यों आया, बहरा जो है उसको पहले क्यों लाया गया? असम की जमा सुम, अपकम की जमा बुकयून, आमा की जमा उम्यून, ये तीनों जमा है कि ये सब के सब जो है वो बहरे और गूंगे और अंधे हैं। तो बहरे सबसे पहले क्यों कहा गया मुनाफिकीन को? हाँ, सबसे पहले बच्चा पेट में होता है तो वो सुनना चालू करता है। हाँ, एक चीज ये भी है बहुत अहम कि सबसे पहले इंसान जो है उसके लिए उसके जिस्म के आजा में जो सबसे पहली चीज खुलती है इस्तेफादे के लिए, उसकी उसके कान है, यानी बच्चा माँ की पेट के अंदर सुन सकता है, बोल नहीं सकता, देख नहीं सकता, सुनना जो है वो सबसे पहले उसकी इंसान के आजा में, इंसान की जो सलाहियतें होती हैं, जो एबिलिटीज होती हैं, उसमें सबसे पहले जिस एबिलिटी का इस्तेमाल वो शुरू करता है वो सुनना। तो जो सबसे पहला मरहला है वहीं पर ये नील है, ये सुन ही नहीं सकते सिरे से। एक एक बहुत अच्छी वजह है, अरे बाज अब आपने बैन किया, और कोई वजह समझ में आती है? हक सुनकर भी अनसुना, हाँ ये तो बात ही है, हक सुनकर के अनसुना कर देते हैं, बच्चा सुनकर के ही बोलना सीखता है। एक चीज असल में मैं ये बताना चाह रहा हूं ना कि देखिए, कयामत के दिन जो है ऐसा था ना, जो असहाबुल आजार होंगे, जो अल्लाह ताला के यहाँ पे हुज्जत पेश करेंगे, अल्लाह ताला उनकी हुज्जत को कबूल करेगा और उनको मोहलत दी जाएगी कि वो आता ना कि चार किस्म के लोग या बाज़ रिवायतों में तीन किस्म के लोग आते हैं, कि तीन किस्म के लोग जो अल्लाह के यहाँ हुज्जत पेश करेंगे, जो ईमान तो नहीं लाते दुनिया के अंदर, लेकिन कयामत में वो कहेंगे कि हम फला फला वजह से अपना एक्सक्यूज पेश करेंगे और उस एक्सक्यूज को कबूल किया जाएगा। उसमें से एक कौन आदमी होगा? बहरा आदमी भी होगा। बहरा आदमी कहेगा कि अल्लाह ताला तेरे रसूल आए तो थे लेकिन मैं सुन ही नहीं सकता था, तो जब मैं सुनता नहीं तो मैं हिदायत कैसे कबूल करता, तो इसलिए मैंने हिदायत कबूल नहीं की। तो अल्लाह ताला उसके एक्सक्यूज को मानेंगे और उसको फिर एक मौका दुनिया वहां पे देंगे कयामत के दिन कि उनके पास एक रसूल भेजा जाएगा, अगर वो मान लेंगे उसकी बात तो अल्लाह ताला जन्नत में डालेगा उनको, लंबी हदीस है। तो बहरा आदमी जो है ना उसका एक्सक्यूज अल्लाह के यहाँ पे कबूल होगा। क्या अंधे आदमी का भी एक्सक्यूज कबूल होगा? अंधा आदमी ये बोल सकता है मैं अंधा था इसलिए मैंने हिदायत कबूल नहीं की। हाँ, अंधा नहीं बोल सकता ना मैं अंधा, बहरा बोल सकता है कि मैं बहरा था, मैं रसूल को सुन ही नहीं सकता था, तेरा कलाम ही नहीं सुन सकता था, हिदायत की बात ही नहीं सुन सकता था, इसलिए मैंने हिदायत कबूल नहीं की। इससे क्या पता चला
हिदायत कबूल करने के लिए सबसे लाजमी चीज होती है सुनना, है ना। यानी हिदायत कबूल करने का सबसे बड़ा रास्ता क्या होता है? सुनना। अगर कोई सुन ना सके तो फिर वो हिदायत कबूल नहीं कर सकता। तो हिदायत का जो सबसे बड़ा रास्ता था सुनना, अल्लाह ताला ने वही इनका बंद कर दिया है। फी आदान ही वक्र, अल्लाह ताला ने इनके कानों में डांट लगा दी है। सुन करके ही हिदायत कबूल। इसलिए मुश्रिकीन के बारे में क्या आता है कि जब उनको जहन्नम में डाला जाएगा तो कहेंगे कि अगर हम सुन लेते और समझ लेते, यानी सुन लेते, अगर सुन ले होते तो हम हिदायत पर आ सकते थे, हम जहन्नम ही नहीं होते। सुनना जो है वो जहन्नम से बचाने का, जन्नत में जाने का, हिदायत के रास्ते पर चलने का बहुत बड़ा जरिया है। तो जो सबसे बड़ा हिदायत का जरिया था उसी पर सबसे पहले अल्लाह ताला ने मोहर लगाई, उसको ही सबसे पहले जिक्र किया कि ये गूंगे, ये बहरे हैं, ये सुन ही नहीं सकते हिदायत को। यानी वो सुनने ही के, जो सुन करके, जो सबसे बड़ा जरिया क्योंकि सुनना ही था, इसलिए सुनने का जिक्र पहले किया। फिर आदमी बोल करके, पूछ करके हिदायत के रास्ते पे चल सकता था। अंधेरे में आवाज लगाता तो शायद कोई उसकी मदद के लिए आ सकता, लेकिन वहां भी नहीं आया। और फिर ये खुद अंधा है, तो ये अंधा है तो इसको खुद रास्ता दिखाई नहीं देता। तो ये एक तशरीह हो गई। अच्छा, मैंने एक बात यहाँ पे कही थी कि इस्तौकदा जो है वो, इसके दो माना है। एक माना तो ये होगा कि खूब अच्छे से आग जला ली, तो ये मुनाफिक के अपने बारे में कि उलमा ने कहा कि जैसे एक जमात है जा रही है, एक आदमी ने आग जलाई और आग जलाने से सारे लोगों के गिर्द गिर्द रोशन हो गए, तो यहाँ पे मुनाफिक ही मुराद होगा आग जलाने से। इस्तौकदा नारा फलम्मा अदाअत मा हौलहू, एक आदमी ने आग जलाई और सारी चीजें जो है वो रोशन हो गई। या अगर इस्तौकदा का माना तलब करना करें कि इन्होंने किसी से तलब किया कि तुम आग जलाओ, सामने वाले ने आग जला दी, उस आग पे इनको फायदा हुआ कि थोड़ी देर के लिए इनके इर्द गिर्द सब रोशन हो गया। तो दोनों माने हो सकते हैं कि मुनाफिकीन ने खुद आग जलाई और उससे उनके इर्द गिर्द सारी चीजें रोशन हो गई, लेकिन फिर इनकी मुनाफिकत की वजह से अल्लाह ने इस आग की नूर को खत्म कर दिया। दूसरा माना कि मुनाफिकीन ने आग जलाना तलब किया, किसी से तलब किया कि तुम आग जला दो, हमको थोड़ी सी रोशनी दो, तो उनको रोशनी दी गई, लेकिन ये इस रोशनी को उन्होंने कबूल नहीं किया, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने उस आग की नूर को खत्म कर दिया। अभी जब मैं आगे तफसील करूंगा ना तो इंशाल्लाह आपको समझ में आएगा। फलम्मा अदाअत मा हौलहू, अब देखिए ये मुनाफिकीन जो हैं थोड़ी देर के लिए ही सही, लेकिन इनको इस आग का फायदा हुआ ना। हाँ, फलम्मा अदाअत मा हौलहू, उनके इर्द गिर्द रोशनी हो गई, थोड़ी देर के लिए फायदा हुआ ना आग का, थोड़ी देर के लिए फायदा हुआ। अब ये जो कहा फलम्मा अदाअत मा हौलहू, इर्द गिर्द की चीजें रोशन हो गई, ये थोड़ी देर का फायदा क्या था? थोड़ी देर का फायदा, ये अदाअत मा हौलहू से क्या मुराद है? थोड़ी देर फायदा हुआ मतलब क्या? एक माना दुलमा ने ये बयान किया कि ये ईमान लेकर के आ गए थे थोड़ी देर के लिए, तो थोड़ी देर का ईमान था, उतने वक्त के लिए फायदेमंद था इनके लिए। लेकिन फिर उस ईमान पर, वो ईमान, उसके तकाजे थे, कुर्बानियां देनी पड़ती थी उसके लिए, जानो माल की कुर्बानी देनी पड़ती, उसके लिए जिहाद करना पड़ता, उसके लिए सदकादो खैरात करना पड़ता, उसके लिए शरीयत की पाबंदियां बर्दाश्त करनी पड़ती, वाजिबात पे अमल करना पड़ता, हराम से बचना पड़ता। तो इन्होंने ईमान कबूल तो किया, थोड़े देर के लिए सब कुछ रोशन हो गया, ईमान की हालत में ये आ गए, लेकिन ईमान पर साबित कदम नहीं रह पाए। वो जो शरीयत की पाबंदियां थी वो इन पे भारी पड़ने लगी, नमाजें पढ़ना इनको भारी पड़ने लगा, रोजे रखना भारी पड़ने लगा, सदका तो खैरात भारी पड़ने लगे, सबसे बड़ा मुश्किल तो जिहाद इनके लिए हो गया। तो थोड़े देर के लिए रोशनी में आए हिदायत की और ईमान का फायदा इनको मिला, लेकिन फिर वो उस पर साबित कदम नहीं रह पाए। तो अदाअत मा हौलहू का मतलब ये वो मुनाफिक थे, यानी बाज़ उलमा ने कहा, इब्ने कसीर वगैरह की राय कि ये वो मुनाफिक थे जिनके बारे में फरमाया ज़ालिक बिअन्नहुम आमनू सुम्मा कफरू, कि ये पहले, यानी मुनाफिकीन एक ऐसे थे जो पहले ईमान ले आए थे, इब्तिदान वो ईमान ले आए, लेकिन फिर ईमान पर साबित कदम नहीं रह पाए। ईमान के रास्ते में जिन कुर्बानियों का तकाजा ईमान कर रहा था, ये कुर्बानियां देने के लिए तैयार नहीं थे, तो वो कुर्बानियां देने के लिए तैयार नहीं थे, इसलिए उनका जो ईमान था वो बुझ गया। तो एक तो उलमा ने यह बात बयान की कि यहाँ अदाअत माहौलों का मतलब थोड़ी देर के लिए ईमान लाए थे, थोड़ी देर के लिए इनका ईमान सच्चा था, लेकिन फिर उस पर साबित कदम नहीं रह पाए। एक बात तो उलमा ने कही इसके बारे में। दूसरी बात उलमा ने कही, नहीं, ये मुनाफिकीन कभी ईमान नहीं लाए थे, ये दूसरे उलमा की राय। कुछ उलमा की राय कि ये उन मुनाफिकीन की बात हो रही जो थोड़ी देर के लिए ईमान लाए थे। कुछ उलमा का कहना है, मुफस्सिरीन का, कि ये उन मुनाफिकीन की बात नहीं हो रही है जो थोड़ी देर के लिए ईमान लाए थे, कभी भी ईमान नहीं लाए। तो जब कभी भी ईमान नहीं लाए तो अदाअत मा हौलहू का मतलब क्या है? उनको फिर उस आग से फायदा कैसे पहुंचा? तो उसका जवाब उलमा ने ये दिया है कि ये दुनिया में तो ईमान नहीं लाए, लेकिन जबान से क्योंकि कलमा पढ़ा था,
तो दुनिया में जब तक ये जिंदा है तब तक के इस ईमान का दुनियावी फायदा इनको मिला, अदात माहौल हो इनके इर्द गिर्द रोशन हो गया, यानी ये रसूल के साथ नमाज पढ़ रहे हैं, इनको माल गनीमत में हिस्सा मिल रहा है, इनको सदका तो खैरात इनके पर किया जा रहा है, इनकी जान माल मुसलमानों के हाथ से महफूज है, ये सब फायदे इनको क्यों हो रहे हैं? क्योंकि इन्होंने जबान से कलमा पढ़ा हुआ है। तो ये जो बास दुनियावी फायदे जबान से कलमा पढ़ने की वजह से उनको मिले उसको फलम्मा अदात माहौल कहा गया कि दुनिया में जब तक ये है थोड़े देर के लिए रोशनी है, थोड़े देर के लिए इनकी जान सलामत है मुसलमानों से, इनका घर सलामत है मुसलमानों से, इनकी इज्जत सलामत है मुसलमानों से, और मुसलमानों के साथ रहने का फायदा ये उठा रहे हैं थोड़ी देर के लिए, अदात माहौल थोड़ी देर, लेकिन जैसे ही ये कयाम जैसे ही ये मरेंगे क्या होगा, ज़हब अल्लाह बिनूरी, अल्लाह इनका नूर छीन लेगा। ये जो दुनियावी फायदे हैं इनका सिलसिला बस इनकी जिंदगी तक है, और ये जिंदगी तो थोड़े दिन के लिए, फिर असल जब आखिरत का दौर शुरू होगा, जैसे ही कब्र में जाएंगे, जैसे ही मौत होगी, ज़हब अल्लाह बिनूरी, अल्लाह इनके नूर को छीन लेगा। हश्र में उठेंगे, इनको लगेगा कि जैसे हम दुनिया में मुसलमानों को ईमान का वादा कर करके उनको धोखा देते रहे हैं, अब अल्लाह ताला को भी धोखा दे करके पहुंच जाएंगे, और अल्लाह ताला थोड़ा सा नूर इनको देगा कि जाओ तुम भी जाओ, तुम भी जाओ, वो जो जिसको हम पुल सिरात कहते हैं ना, सिरात का जो जिस्र है उसको पार कर लो, उस पुल को, और जैसे ही बीच पुल पे पहुंचेंगे, ज़हब अल्लाहु बिनूरिहिम, अल्लाह इनका नूर छीन लेगा और जा करके जहन्नम में गिरेंगे। तो एक माना यह है ज़हब अल्लाह, ये अदाअत मा लहू का एक माना यह है कि ये वो लोग थे जिन्होंने थोड़ी देर के लिए ईमान कबूल किया, फिर उन्होंने ईमान को छोड़ दिया, तो इनको थोड़े देर के लिए ईमान की रोशनी में आए, फिर कुफर और तारीख, कुफर की तारीकी, निफाक की तारीकी, शक के अंधेरे में चले गए, एक माना तो ये है। और ये कि कभी ईमान कबूल नहीं किया इन्होंने, तो इनको थोड़ा सा फायदा ये हुआ, जबान से जो इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया, इससे थोड़ा सा फायदा दुनिया का हुआ कि मुसलमानों से इनकी जानो माल महफूज हो गई, और मुसलमानों से इन्होंने माल गनीमत और सदकात से फायदा उठा लिया, और मुसलमानों के साथ उठने बैठने का इनको मौका मिला। लेकिन ये बस ऐसे ही है, जैसे दुनिया की हैसियत क्या है, आखिरत के सामने कुछ नहीं है, तो थोड़े दिन का फायदा है, थोड़े दिन के लिए रोशनी है, जैसे ही इनकी मौत होगी, ज़हब अल्लाहु बिनूरिहिम, अल्लाह ताला उनके नूर को तर्क कर देगा। अच्छा, ये जो दूसरा माने मैंने बयान किया है उसको जहन में रख करके फिर इस तौकदा को पढ़ें कि इन्होंने आग तलब की, यानी इन्होंने अहले ईमान से चाहा कि तुम हमको थोड़ी सी रोशनी दो, तुम हमको फायदा पहुंचाओ, तो अहले ईमान ने इनको दुनियावी एतबार से फायदा दिया। हाँ, ये इन पर अहले ईमान के ये जो इस्तौकदा, इनमें कहा था इस्तौकदा का एक माना है मुबालगा की, अच्छे से आग जला लेना, और एक होता है आग तलब करना कि मैं अंधेरे में था तो मैंने किसी से आग मांगी तो किसी ने मुझको थोड़ी देर के लिए आग दे दी, उसका फायदा मुझको हुआ। तो इन मुनाफिकीन ने अहले ईमान से आग तलब की कि थोड़ी देर के लिए अपनी आग हमको दो, थोड़ा हम उससे रोशनी हासिल कर लें, तो अहले ईमान ने थोड़ा सा फायदा दुनिया में इनको पहुंचाया, इनसे जंगे नहीं हुई, इनको कत्ल नहीं किया गया, ये कत्ल के मुस्तहिक हो चुके थे, इनको कत्ल नहीं किया, इनको क्यों कत्ल नहीं किया, क्योंकि जबान से कलमा पढ़ने वाले थे। हदीस में अल्लाह के रसूल ने फरमाया ना कि बाद सहाबा ने जब कहा मुनाफिकीन को कत्ल कर दे, तो अल्लाह ने फरमाया कि लोग क्या कहेंगे कि मोहम्मद अपने साथियों को कत्ल करते हैं, बच गई है, वरना तो कत्ल के मुस्तहिक हो चुके थे। अल्लाह के रसूल ने नहीं कहा कि कत्ल के मुस्तहिक नहीं हुए, बस ये कहा कि लोग कहेंगे कि मोहम्मद अपने इस मसलहत के तहत कत्ल नहीं किया कि लोग कहेंगे मोहम्मद अपने साथियों को कत्ल करता है। तो दुनिया में इन्होंने अहले ईमान से थोड़ा सा फायदा तलब किया, अहले ईमान ने वो फायदा इनको दिया, आग तलब की इन्होंने, रोशनी तलब की अहले ईमान ने, वो रोशनी थोड़ी देर के लिए दी, थोड़ी देर के लिए इनकी जान महफूज, इनका माल महफूज, इन पर हमले नहीं की गए और इनको साथ में रखा गया, ये नमाजों में मुसलमानों के साथ रहे, ये दावतें मुसलमानों की खाते रहे, ये जबीहा मुसलमानों का खाते रहे, और इन पर मुसलमानों के हुक्म का इतलाक होता रहा, थोड़ी देर का फायदा है। तो ये इस तौकदा में जो तलब का माना मैंने बताया था ना, एक पाया जाता है, तो अगर आप जो दूसरा एक्सप्लेनेशन मैंने बताया है उसको जहन में रखेंगे तो तलब के माने फिर समझ में आते हैं कि इन्होंने अहले ईमान से तलब किया था कि तुम थोड़ा हमको रोशनी दो, तो अहले ईमान ने इनको थोड़ी सी रोशनी दी, थोड़ा सा फायदा दुनिया में इनको पहुंचाया, लेकिन ये फायदा जो अहले ईमान की तरफ से इनको मिला इनके जाहिरी कलमा को होने की वजह से, वो तो बस उस वक्त तक है ना जब तक इनकी जिंदगी सलामत है, इनकी सांसें चल रही हैं, जैसे ही इनकी मौत का वक्त आएगा, ज़हब अल्लाहु बिनूरिहिम, अल्लाह ताला फिर वो जो अहले ईमान से इनको फायदा मिल रहा था वो मुनक़ता हो जाएगा, वो खत्म हो जाएगा। वतरक हूँ फी ज़ुलुमाति ला युबसिरून, और अल्लाह ताला ने फिर उनको अंधेरे में डाल दिया है, और वो कुफ्र के अंधेरे में, शिर्क के अंधेरे में हैरान परेशान। मुनाफिक जो है वो ऐसा नहीं कि निफाक जो है वो उसको बहुत इत्मीनान बख्श कंडीशन में होता है, वो डरा हुआ, सहमा हुआ, उसको समझ ही नहीं आ रहा कहाँ जा रहे हैं। काफिर जो है, कम अज कम बाज मरतबा काफिर अगर अपने कुफ्र में सच्चा होता है तो उसका एक थॉट क्लियर होता है, भाई ठीक है मेरा ये नजरिया है, मुझे इसी पे जीना है, इसी पे मरना है, घर से कुफरी क्यों ना। मुनाफिक जो है ना उसको समझ में नहीं आता कहाँ जाना है,
इसलिए मुनाफिक की हालत काफिर से बहुत बदतर होती है, दुनिया में भी बदतर होती है, आखिरत में भी बदतर होगी। काफिर जो पक्का काफिर होता है ना, उसको पता है ये कुफर है, मुझे इस पे चलना है, वो उस पे एकदम डट करके चलता है, उसके लिए अपने जान माल सब कुर्बान करता है। काफिर भी बाज मरतबा बहुत उसूल पसंद होता है ना अपने कुफर के मामले में, वो उस कुफर के लिए अपनी जान कुर्बान करने से, अपना माल कुर्बान करने से, अपने बच्चे कुर्बान करने से भी नहीं डरता। कम अज कम उसके जहन में क्लियर होता है कि हाँ मुझे यहाँ जाना है। मुनाफिक जो है ना वो अंधेरे में बेचारा, उसको कुछ भी नहीं पता, उसको ना ये पता है कि यहाँ जाना है वहां जाना है, कभी उसका दिल बोलता है यहाँ चले जाओ, कभी उसका दिल बोलता है वहां चले जाओ, कभी बोलता है ये कर लो, कभी बोलता है वो कर लो। अंधेरे में है, बिल्कुल तारीकी में है। पहले ईमान तारीकी में नहीं होते, अल्लाह ताला का बहुत फजल है कि जब ईमान की रोशनी बंदे को मिलती है तो उसके लिए बिल्कुल हर चीज रोशन हो जाती है। ये बहुत बड़ी रोशनी अलग है कि मैं तुमको ऐसे शहरा पे छोड़ करके जा रहा हूँ जिसकी रातें भी दिन से ज्यादा उजाले वाली है। यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर ईमान लाने की वजह से हमारे लिए तो एक ही चीज वाजे हो गई, क्या हलाल क्या हराम, क्या जायज क्या नाजायज, अल्लाह किससे खुश होता है किससे नाराज होता है। हमको अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो एक जिंदगी का तसव्वुर अकीदा है बहुत क्लियर है, हमको कोई कंफ्यूजन नहीं है, हमको पता है। और ये बदतरीन किस्म के कंफ्यूजन का शिकार होता है मुनाफिक, वो कंफ्यूज ही रहता है जिंदगी भर, उसका कंफ्यूजन गुजर जाता है, उसको समझ भी नहीं आता है कि मुझे कहाँ जाना है, क्या करना है क्या नहीं करना है। तो ये अल्लाह ताला ने मुनाफिक की एक मिसाल दी, सुम्मुन बुक्मुन उम्यून, और ये अंधा बहरा गूंगा है, वहुम ला यरजिऊन, और ये लौट करके नहीं आने वाला। ये सारी तफसीलात मैंने यहाँ पर आगे नोट्स में बयान कर दी है, समझ में आई आप लोगों को? अच्छा कुछ चीजें और समझ लेते हैं, आयत सामने रखते हैं, आयत सामने रख करके तफसीर करो तो समझ में आता है कि तफसीर हो रही है, आयत सामने नहीं होती तो समझ में नहीं आता कि तफसीर करो। एक खास बात देखिए यहाँ पर, ये कुरान मजीद में ये भी आप ताबीर बहुत देखेंगे, नूर वाहिद है या जमा है? नूर वाहिद है। अच्छा नूर की जमा क्या आती है बताइए? नूर की जमा अनवार आती है माशाल्लाह। और जुल्मात वाहिद है या जमा है? जमा है। और इसकी वाहिद क्या आती है? नहीं जुल्म नहीं आती है, जुल्म नहीं आती है। अरे भाई बहुत आसान है, जुल्मतुन, माशाल्लाह एक जवाब सही आया बिनते जहीर। तो जुल्मतुन की जमा आती है जुल्मात, हाँ जुल्म नहीं आती, जुल्म जो है वो जुल्म जो है वो दूसरी चीज है, जुल्मतुन का मतलब होता है अंधेरा, तो जुल्मात यानी अंधेरे। तो ये सवाल पैदा होता है ये इसमें भी आयत में, और इसके अलावा भी आप कुरान की बहुत सारी आयतों में देखेंगे कि नूर वाहिद इस्तेमाल होता है और जुल्मा जमा इस्तेमाल होते हैं, उसकी क्या वजह? उलमा ने दो तौजीहात की हैं। एक तौजीह ये है कि नूर यानी हिदायत यहाँ पे मुराद है ना, हिदायत का एक ही रास्ता है इस्लाम, और जुल्मात से मुराद गुमराही है, तो गुमराही का कोई एक रास्ता नहीं है, गुमराही के रास्ते बहुत सारे हो सकते हैं। जैसे वो हदीस मशहूर अल्लाह के नबी, आपको पता होगी कि एक जो है अल्लाह के नबी ने लकीर खींची, फिर उसके लिए बहुत सारी लकीरें खींची और बताया कि ये जो है मेरा सीधा रास्ता है। तो अल्लाह ताला की तरफ ले जाने वाला रास्ता सिर्फ एक है, हिदायत का रास्ता सिर्फ एक है, सिराते मुस्तकीम सिर्फ एक है, इन्ना हादा सिराती मुस्तकीमन फत्तबिउहु, ये मेरा सीधा रास्ता है इस पर चलो। वला तत्तबिउ सुबुल, देखिए वहां पर भी सिराती वाहिद आया और सुबुल जो है वो जमा आया, सबील की जमा सुबुल, बहुत सारे रास्ते, गुमराही के रास्ते बहुत सारे, हिदायत का रास्ता एक, हक मजहब हक दीन एक है इस्लाम, बातिल अदियान बहुत सारे, फला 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 फला, बातिल नजरियात बहुत सारे, ये इज्म वो इज्म ऐसा इज्म वैसा इज्म कैपिटलिज्म सोशलिज्म ये इज्म वो इज्म, लेकिन हिदायत का रास्ता सिर्फ इस्लाम। इसलिए कुरान मजीद में जो है वो अल्लाह वलीउल्लज़ीना आमनू युखरिजुहुम मिनदुलुमाति इलन नूर, अल्लाह ईमान लाने वालों का वली है, उनको अंधेरों से निकाल के रोशनी में लेकर के आता है। तो अंधेरे जमा इस्तेमाल किया और रोशनी वाहिद इस्तेमाल किया कि अंधेरे बहुत सारे गुमराही के, यानी बातिल जो है उसकी बहुत सारी शक्लें हो सकती हैं, बातिल अलग अलग शक्लों में आपके पास आता है, हक की सिर्फ एक शक्ल है, हक अपनी शक्ल नहीं बदलता, हक जो है उसका कोई खुफिया प्रोपेगेंडा नहीं होता है, बातिल तो चेंज करते हुए आता है। शैतान ने कहा ना कि मैं तेरे बंदों को बहकाऊंगा आगे से आके पीछे से आके दाएं से आकर के बाएं के आकर, तो बातिल जो है वो हर तरफ से आता है, हक सिर्फ एक ही है सीधा स्ट्रेट, हक तीन चार पांच नहीं, हक का रास्ता सिर्फ एक है, बातिल के रास्ते बहुत सारे हैं। तो इसलिए जुल्मतुन, क्योंकि ये गुमराही की बात हो रही है तो जुल्मतुन को जुल्मात लाया गया, वहां पे जुल्मतुन नहीं लाया गया, और हिदायत नूर जो है वो हिदायत का माना है, तो नूर जो है हिदायत सिर्फ का रास्ता सिर्फ एक है, इसलिए इसको वाहिद लाया गया। बाज़ उलमा ने एक तौजीह और की है कि अरब के लोग जो है वो किसी चीज को जो शर्फ वाली होती है उसको आमतौर पर वाहिद इस्तेमाल करते थे, जो शर्फ वाली बात है तो उसके लिए मुफरद लाते थे, और जैसे ये कुरान क्या थे, अवलम यरो इला मा खलकल्लाहु मिन शैइन यतफय्यउ ज़िलालुहु अनिल यमीन वश्शमाइल सुज्जदन लिल्लाह वहुम दाखिरून,
कि क्या ये लोग नहीं देखते अल्लाह की उन मखलूकात को जो जिनका ये तफय्यउ दिलालुहु कि उनके साए झुकते रहते हैं। फय का मतलब होता है झुकना, तो उनके साए जो है वो झुकते रहते हैं, या फय का मतलब जो है वही होता है साया, तो उनके साए झुकते रहते हैं अनिल यमीन व शमाइल, दाई तरफ और शमाइल जो है वो शिमाल की जमा है, तो यमीन को वाहिद लाया और शमाइल को जमा लाया। तो उलमा ने सवाल किया कि यमीन वाहिद क्यों आया, शमाइल जमा क्यों आया, तो उसकी तौजीह ये की गई है कि अरब के लोग कोई बहुत शर्फ वाली चीज होती थी उसको मुफरत लाते थे, और ऐसी चीजें जो उससे कमतर होती हैं उनको जमा लाते थे। तो यमीन जाहिर सी बात है दाया तरफ का होना, यानी दाएं तरफ की चीज जो है वो शर्फ और बरकत वाली होती है। आप अल्लाह के सुस्त में इसलिए दाई तरफ की चीज़ों को पसंद करते थे। काना युहिब तयम मुनाफी तनमी व तरजुल ही वफी शानी को लिए, इसके अंदर आते हैं लेकिन भी बाल बनाने को और दूसरे कामों में जूता पहनने में अल्लाह के नबी सल्लम दाई तरफ को पसंद करते थे। तो दायां तरफ एक शर्फ वाला है तो उसको वाहिद लाया गया और शमाइल जमा ले आया गया, क्योंकि वो जाहिर सी बात है यमीन के मुकाबले में वो उतना शर्फ वाला नहीं है। तो बाज लोगों ने यह भी तौजीह की है कि नूर जो है उसको शर्फ की वजह से वाहिद लाया गया, और ये उतना जुल्मात जो है वो क्योंकि उतना शर्फ वाला नहीं है इस वजह से उसको जमा लाया गया है। समझ में आया? बाकी ज्यादातर उलमा ने वही बात की जो मैंने पहले बयान की थी कि नूर यानी हिदायत और हिदायत का रास्ता सिर्फ एक है, और जुल्मात यानी गुमराही, तो गुमराही के रास्ते बहुत सारे। फहुम ला यरजिउन, तो ये लौट करके नहीं आने वाले, लौट करके नहीं आने वाले यानी अब ये वापस नहीं आएंगे, क्योंकि हिदायत देना अल्लाह ही का काम था और अल्लाह ही ने जब इनके बारे में तय कर दिया कि अल्लाह ताला ने इनसे इनकी रोशनी छीन ली है, अब ये लौट करके वापस नहीं आने वाले, तो अब ये वाकईतन लौट करके वापस नहीं आएंगे, क्योंकि अल्लाह जिसकी रोशनी छीन ले उसको फिर कोई रोशनी नहीं दे सकता। वमन लम यजअल अल्लाहु लहु नूरन फमा लहु मिन नूर, अल्लाह जिसको रोशनी ना दे फिर उसको कोई रोशनी देने वाला नहीं है। और हम लोग खुतब हाजा में बाकायदा पढ़ते हैं मैं यहादिल्लाहु फला मुदिल्लला व मैं युद्रिल फला हादियला, अल्लाह जिसको हिदायत दे उसको कोई गुमराह नहीं कर सकता, अल्लाह जिसको गुमराह कर दे उनको कोई हिदायत नहीं दे सकता। तो अल्लाह ताला ने जब इनको गुमराही इनके लिए मुकद्दर में लिख दी है, अब इनको और कहीं से रोशनी नहीं मिल सकती। रोशनी मिलने का सिर्फ एक ही रास्ता था कि अल्लाह इनको रोशनी देता, अल्लाह की दी हुई रोशनी इन्होंने कबूल नहीं की, अब इनके लिए सिर्फ अंधेरा ही अंधेरा है। तो ये पहली मिसाल मुनाफिकीन की थी जिसको हमने समझने की आज कोशिश की है। समझ में आ गया आप लोगों के? तो देखिए वो जो चलो कुछ बातें वो इंशाल्लाह अगले दर्स में बयान करता हूँ। एक पॉइंट ये भी था कि जो नूर बसीरत है यानी सिर्फ आंखों से देखना काफी नहीं है। अल्लाह ने फरमाया कि अंधे हैं ये, गूंगे हैं ये, बहरे हैं, तो हकीकत में तो ये बहरे अंधे गूंगे नहीं थे, लेकिन देखना आदमी के किस फायदे का अगर वो हक ना देख सके, बोलना आदमी के किस फायदे का अगर वो हक बोल ना सके, सुनना आदमी के किस फायदे का अगर वो हक ना सुन सके। यानी अल्लाह ने कान दिए हैं, कानों का सबसे बेहतरीन इस्तेमाल ये कि आप हक सुने, अगर हक आप सुन नहीं सकते तो आपके कान आपके ऊपर बोझ बन जाएंगे। ये कान जो है ना ये हमारे लिए अल्लाह ताला के हुज्जत बन जाएंगे कि सुनने का मौका तो अल्लाह ने दिया था, फिर तुमने हक क्यों नहीं सुना, हमारे लिए बोझ बन जाएंगे। ये जबान है, हम गूंगे होते तो शायद अल्लाह ताला के यहाँ हम किसी मामले में कह सकते कि अल्लाह हम बोल नहीं सकते थे इसलिए खामोश रहे, लेकिन बोलने की सलाहियत दी थी फिर भी हक नहीं बोला, जबान से उसकी गवाही नहीं दी, रसूल के साथ खड़े नहीं हुए, फिर तो ये बोलना हमारे लिए मुसीबत बन जाएगा कयामत के लिए। बोलने की जो सलाहियत है अगर उसको हक के लिए इस्तेमाल नहीं किया तो ये बोलना हमारे लिए मुसीबत बन जाएगा। आंखें हैं, आंखें किस फायदे की अगर वो हक ना हिदायत ना दिख सके। यानी देखिए मोमिन और काफिर में ही फर्क होता है, निशानियां काफिर भी वैसे ही देख रहा होता है जैसे मोमिन देख रहा होता है, पर काफिर जो है ना वो उन निशानियों में अल्लाह की हिदायत नहीं देख पाता है, अहले ईमान देख लेते हैं। तो आंख देखने वाला वही है जो हक देख सके, बोलने वाला वही है जो हक बोल सके, सुनने वाला वही है जो हक सुन सके। जो हक को सुन ना सकता हो, देख ना सकता हो, बोल ना सकता हो, वो गरचे उसकी सलाहियतें कितनी भी अच्छी हो सुनने देखने बोलने की, वो असल में गूंगा बहरा और अंधा है। अल्लाह ताला ने इसलिए इन लोगों के बारे में फरमाया उलाइका कल अनाम बदहुम अदल, अल्लाह फरमाया लहुम कुलूबुन ला यफ़क़हूना बिहा, उनके पास दिल है लेकिन वो समझते नहीं, उनके पास आंखें हैं लेकिन वो देखते नहीं, उनके पास कान है लेकिन वो सुनते नहीं। क्या नहीं सुनते? ना हक को देखते हैं, ना हक को समझते हैं, ना हक को सुनते हैं।
उलाइक कल अनाम, ये तो जानवरों की तरह हैं, बल हम अदल, बल्कि जानवरों से भी गए गुजरे। तो ये मज़मून कुरान मजीद में बहुत सारे मकामात पे बयान हुआ। फरमाया अल्लाह ने, ये बड़ी प्यारी आयत है कुरान मजीद की, मैं अक्सर इसको कोट करता हूँ, फइन्हा ला तामल अबसार वलाकिन तामल कुलूबुल लती फिस्सुदूर, कि ये आंखें अंधी नहीं होती, इनको जो कहा गया अंधे हो गए तो ऐसा नहीं कि इनकी आंखें अंधी हो गई, आंखें तो देख रही हैं, हिदायत के सारी रोशनी के जो निशानियां हैं वो देख रही हैं, वलाकिन तामल कुलूबुल लती फिस्सुदूर, लेकिन हकीकत में सीनों के अंदर दिल अंधे हो जाते हैं। अल्लाह ताला हमारे दिलों को अंधा होने से बचा ले, ऐसा हमारे साथ कभी ना हो कि हम जो है वो हक को देख करके ना समझ पाए, हक को देख करके हमों को हक दिखाई ना दे। तो ये अल्लाह वो कैसे, वो एक बड़ा खूबसूरत सा शेर है, आप लोगों को तो शेर वगैरह याद ही नहीं रहते हैं, कैसे आंख का नूर दिल का नूर नहीं, कैसे है भाई, दिले बीना भी कर खुदा से तलब, आंख का नूर दिल का नूर नहीं, इसी तरह का एक शेर है कि दिले बीना, देखने वाला दिल भी अल्लाह से तलब करो, आंख का नूर दिल का नूर नहीं, सिर्फ आंखों से देख लो ये काफी नहीं है, दिल देखने वाले होने चाहिए, क्योंकि हिदायत का असल महल दिल है। तो नूरे बसीरत भी बहुत जरूरी है, सिर्फ आंखों के बारे में तो आप बहुत टेंशन हो, अगर आपकी आंख का नंबर बढ़ जाए, चश्मे का नंबर बढ़ जाए तो आपको बहुत टेंशन होगा, लेकिन क्या आपकी आंखें हक देखने और हक को समझने के लायक है, ये फिक्रमंदी भी होनी चाहिए अहले ईमान को, कि कहीं ऐसा ना हो कि हक हमारे सामने और हमको दिखाई ना दे, या हक को हम समझ पाए और बोल ना पाए, हाँ, या हक सुनने की हमारे अंदर जुरअत और ताकत ना रह जाए, नफ्स की ख्वाहिशात ऐसी, जैसे बाज लोग होते हैं ना, उनको उनके अंदर वो हक नहीं सुनना चाहते, एक आदमी हराम खा रहा है और वो सुनना नहीं चाहता कि कोई इसको हराम बोल दे। मैं बहुत सारी जगहों पे, मेरा बड़ा पसंदीदा मौजू है जो इकॉनमी और मईशत में और कारोबार में जो चीजें जो है वो कारोबार में जो है जो चीजें पाई जाती हैं हराम, तो कई मरतबा तजर्बा ये हुआ कि कोई हराम चीज कारोबार के बारे में कोई वीडियो बनाओ या कहीं पे खुतबा दो और उसमें बताओ कि फला फला चीजें हराम है, तो लोग गुस्सा होने लगते हैं, लोगों के चेहरे उतरने लगते हैं, लोग इतना गुस्से से देखते हैं जैसे लगता है कि अल्लाह ने नहीं, मौलाना साहब ने हराम किया है, उसको पता है वो हराम खा रहा है लेकिन वो सुनना भी नहीं चाहता कि कोई इसको हराम बोले। एक आदमी जहेज ले रहे हैं, शादियों में फजूल खर्चियां कर रहे हैं, वो नहीं चाहता कि खतीब साहब मिंबर पे खड़े होकर के उसके खिलाफ तकरीर करें, है ना, यानी आदमी हक सुनना नहीं चाहता अपने खिलाफ, क्योंकि उसके खिलाफ जा रहे हैं हम, अल्लाह ना करे कि हम इस दर्जे में पहुंचे, यानी एक तो होता है गुनाह करना और एक होता है कि फिर उसके हक बयान करने पर हमको गुस्सा है कि यह हक क्यों बयान किए जा रहे हैं, मौलाना क्यों बता रहे हैं ये हराम है जो मैं काम करता हूँ, मैं बैंक में नौकरी करता हूँ, मौलाना क्यों बता रहे हैं कि बैंक में नौकरी हराम है, मौलाना बताए भी ना, यानी आप गुनाह करो और कोई आलिम उस पर तकीर भी ना करे, आदमी हक सुनने का रवादार भी ना हो, तो ये तो बदतरीन हालत हो जाएगी। कम से कम आदमी इस लायक तो रहे कि उसके दिल में एहसास रहे कि मैं गुनाह करता हूँ, तो अल्लाह ताला से हम तलब करना चाहिए। हमको एक दुआ जो है वो अक्सर पढ़ी जाती है, वल्लाहु आलम, मेरे ख्याल से तो मुझे नहीं पता कि किसी सही हदीस में आई कि नहीं आई, पर वो दुआ बहरहाल उसके मानी बहुत अच्छे हैं, अल्लाहुम्मा अरिनल हक हक्कन वरज़ुक़ना इत्तिबाअहु वअरिनल बातिल बातिलन वज़्नुबना इत्तिबाअहु वअरिनल बातिल बातिलन, अल्लाहुम्मा अरिनल हक हक्कन वरज़ुक़ना इत्तिबाअहु, कि अल्लाह ताला हक को देखने की हमको तौफीक अता फरमा, कि हम हक को हक देख करके समझ सकें, हमारे साथ कभी ये ट्रेजिडी ना हो कि हक हमारे सामने हम उसको बातिल समझ लें, और अल्लाह ताला बातिल को बातिल देखने की हमको तौफीक अता फरमा, और कभी ये ट्रेजिडी ना हो कि बातिल को हम हक समझ लें अपने तौर पे, वरज़ुक़ना इज्तिनाबहु, अल्लाह ताला उससे उसके इज्तिनाब की हमको तौफीक अता फरमा। तो बहरहाल ये कुछ बातें थी मुनाफिकी किरदार के हवाले से, ये जो पहली मिसाल थी उनकी नारी मिसाल वो हो गई, अगले दर्स में इंशाल्लाह उनकी जो माई मिसाल अल्लाह ताला ने पानी से जो मिसाल बयान की उसको हम अगले दर्स में देखेंगे, ठीक है, इन्हीं बातों पर आज के दर्स का इख्तिताम करते हैं। आखिर दुआ सुबह सुबह कर लो भी हम देखा अशद अल्लाह अल्लाह तस्तफ़ का वादो बोली।